Dear friends and audience, it is an exceptional honor to welcome all our distinguished chief guests whose extraordinary leadership and unprivileged contribution have successfully impacted the field of the science education. I must refer the names of the Dr. Harshalata Borade Madam, who is Honorable the Director of the State Institute of Science Education Nagpur, that is a SIEC, an apex institution in the field of science education. We are deeply privileged today to be in the presence of remarkable individual whose visionary ideas and tireless efforts have set new standards of excellence in science education, that is Honorable Rajkumar Avsare sir, senior lecturer of SIEC Nagpur. I must refer the names of all distinguished faculties. Those are an integral part of this moment. Here is that Mr. Praveen Rathod sir, the senior lecturer in SIEC Nagpur. Another distinguished personality, Honorable Mr. Raju Nep sir, science supervisor SIEC Nagpur, and the most devoted personalities who is taking much trouble to make this event possible. We are also guided by the graced by Honorable Suchita Patekar Madam, Education Officer, Jilla Parishad Akola Secondary Education Department. Honorable Pawar Sahib, Education Officer of Primary Education in Jilla Parishad Akola. Friends, as you all know that this workshop is an outcome of all team members of State Science Teacher Association. I must name the name of the taskmasters, Honorable Ravindraji Bhatkar sir, Vice President of the State Science Teacher Association and also State Coordinator of the Inspire Award. Now, friends, it is time to greet you because this is today's very great day in the life of we all teachers. Let us greet you all on the pious festival, that is Guru Purnima. We select all the devoted teachers and the mentors of the world. As I remember the great lines of the Sant Kabira, who rightly pointed out about the glorification of the gurus, that is called mentor and the teachers, he composed the great line, Guru Govind Donovar Khade, Kake Lagu Pai, Balhari Govind Apne, Juni Govind Dikhar. Friends, we all are the very eager and ignited minds. Today, we are very eager to listen to Guru. Those are the mentors, the super visionary persons, men of letters, and guide of all science teachers as well as the audience and the aspirant minds of the Maharashtra state as well as the out of the state. About the Gurus, I also remember the lines of the great composition of the visionary person. That is also in composition in Marathi, that is the language of our soul. Adhi Guru Shi. मग साधन साधावे गुरु म्हणजे माय बाप नाम घेता हरतील पाप गुरु पौर्णिमेच्या सर्वांना हार्दिक शुभेच्छा लेट मी फ्रेंड्स लेट्स बिगिन विथ दी आवर द चीफ गेस्ट ऑनरेबल डॉक्टर हर्षलता बुराडे मॅडम हु इज द डिरेक्टर ऑफ द स्टेट इन्स्टिट्यूट ऑफ द सायन्स एज्युकेशन दॅट इज अ रेप्युटेड अँड एम्पिक्स इन्स्टिट्यूशन इन महाराष्ट्र स्टेट located in Nagpur. I request Dr. Harshalata Borade Madam, please guide and ignite us. Over to Harshalata Madam. Sir, Avsare Sahib ahet, Madam. Okay. So, and for the time being, I must turn my vote of to the Dr. Rajkumar Avsare sir, who is in SIEC Nagpur. Honorable Avsare sir, who is a very devoted person in the science. He took much trouble to give proper justice to the feelings of the state, the working for the science. Dr. Avsare sahib, the senior lecturer in SIEC Nagpur, I request him, please guide and enlighten us. Over to Avsare sir. मी अवसारे साहेबांना विनंती करतो
की त्यांनी आम्ही आम्हा सर्वांना मार्गदर्शन करावे. ओके थैंक यू सर. खास करके आज हमारे दोस्त और हमारे सीनियर डॉक्टर मीर सर, ये जो पर्सनालिटी है ये बहुत बड़ी पर्सनालिटी है. आपने अगर इनका बायोडाटा पढ़ लिया तो आपको समझ में आएगा कि ये पर्सनालिटी इस काम के लिए बहुत बड़ी पर्सनालिटी है और उनका डिवोशन भी बहुत बड़ा है. मैंने उनका एक किताब भी पढ़ा है, वो स्पेशली इंस्पायर अवार्ड पे है और अमेजोन पे अवेलेबल भी है. सर का अगर क्वालिफिकेशन के बारे में बात किए तो साइंस के बारे में जितनी भी डिग्रियां है, जितना भी नॉलेज है, वो सर ने पूरा गेन कर लिया है. और दूसरी बात, अभी सर जो एससीईआरटी में काम कर रहे हैं उसके अलावा भी और उसके पहले भी साइंस के बारे में उन्होंने बहुत स्कूल कॉलेजेस और बड़ी बड़ी इंस्टीट्यूट में काम किया है. खास करना उल्लेख करना चाहूँगा यहाँ पर मैं कि उनका जो क्वालिफिकेशन हुआ है वो ज़्यादा से ज़्यादा एब्रॉड हुआ है, इसलिए सर को थोड़ा इंटरनेशनल लेवल का जो एक्सपीरियंस है मुझे लगता है कि वो बहुत बड़ी बात है. और आज खास करके मैंने उनको एक सिंपली फ़ोन किया कि सर ऐसा ऐसा प्रोग्राम है और हमें थोड़ा सा आपका टाइम चाहिए, वक्त चाहिए. तो सर के पास टाइम भी थोड़ा कम था और जो अपना महाराष्ट्र में जो अपन चलाते हैं उसका टाइमिंग अपन ने फिक्स करके रखा है 11 बजे का, तो सर ने भी वो मान लिया, मान लो वो अपने सब फीचर के खातिर. और सर का जो इंस्पायर अवार्ड के बारे में जो बात है, मैं काफ़ी दिनों से हम लोग मीटिंग में मिलते हैं, अलग अलग सी नई नई सी बात और इसमें क्या क्या ऐड हो सकता है और कैसा ये प्रोग्राम इंस्पायर अवार्ड मानव और अच्छी तरह कैसे कर सकते हैं, इसके बारे में सर का सजेशन मैंने नेशनल लेवल की मीटिंग पे 3-4 बार सुना है. बड़ी इंटरेस्टिंग और इम्प्रेसिव पर्सनैलिटी लगी मुझे. और आज का जो दिन खास है, इस खास दिन पर मैं सर का यहाँ पर बहुत बहुत स्वागत करता हूँ. और सर ये जो चैनल है, पिछले 5-6 सालों से चैनल है, ये साइंस टीचर का एक ग्रुप है जो पूरे महाराष्ट्र में काम करता है और ये डिवोशनली काम करता है, कोई भी इनका रेमुनेशन कोई भी चार्ज नहीं लेते. और साइंस के बारे में और बच्चों के बारे में जितनी भी कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन होती है, कॉम्पिटिटिव कोई एग्जीबिशन होता है, उसके बारे में ये पूरा चैनल, ये पूरी टीम, इसमें पूरे महाराष्ट्र के 37 डिस्ट्रिक्ट के पूरे लोग, करीबन 70-80 लोग जुड़े हैं. और जो अपने डिस्ट्रिक्ट में और अपने डिस्ट्रिक्ट में जो तहसील है उनमें खास करके रूट लेवल तक ये टीचर जुड़े हुए हैं. अभी जो कोर अपन ले रहे हैं अभी फिलहाल, ये ऑनलाइन मीटिंग 100 लोग करीबन यहाँ पे जुड़ चुके हैं. इसके अलावा अभी पैरेलली एक यूट्यूब चैनल पर पिछले संडे हमने जो प्रोग्राम किया था, करीबन 6,000 टीचर ऑनलाइन थे. तो ऐसी इस टाइप का ग्रुप है सर, बहुत अच्छा काम करते हैं लोग, डिवोशनली काम करते. और आप हमें आज मिल गए, मैं समझता हूँ कि बहुत बड़ी बात है, हमारे लिए एक सरप्राइज है. और सभी को मैं बताना चाहूँगा कि सब सर जब बोलना शुरू करेंगे तो मुझे नहीं लगता कि मुझे और कुछ इंट्रोडक्शन देने की ज़रूरत है. वेरी थैंक यू डॉक्टर मीर सर एंड थैंक्स टू ऑल माई colleague and my friends. Over to Dr. Meer sir. Thank you. Our friends, we are deeply privileged today to the presence of a remarkable individual whose visionary ideas and tireless efforts have set a new standard of experience, Honorable Rajkumar Avsare sir, the senior lecturer in SISE, who guided us and also flashed on the remarkable devotion of our keynote speaker. Now I request to Mr. Praveen Rathod sir, if he is there, I would like to request him to say few lines to inspire us. Sir, direct Meer sarana gya sir, direct okay, Meer sarana okay, gya okay. Tyancha okay, parichay gya ni direct suru kara. Yes sir. Friends, as per the suggestion of Dr. Ravindra Bhaskar Sarji, today we have the privilege to hear from the man of letters whose
innovative ideas and unwavering dedication contribution of the science and the research only the set in new standards of the excellence, but have also the powered a new way of for us, as Avsar sir flashed out. Today, here is the golden chance to hear the knowledge from eminent speaker, Dr. Sajjad Ahmed Mir sir, who is a gold medalist and senior academic research officer in SCRT, Meminia, Srinagar, located in Jammu and Kashmir. Let me introduce this gentleman. My lines and my words are not capable enough to grasp the achievements of this gentleman, but still, it is my prime responsibility to introduce you. My dear friends and dear audience, the present speaker, the keynote speaker, he is postgraduate in physics, and as I told you that he is a gold medalist. He is a junior research fellow and a resource person for many trainings and resource training materials. He is an assistant professor in physics in SEM, College of Engineering and Diwar, the Barhaspatan, Barmula, Kashmir, State Nodal Officer for the Inspiration Award. And let me request now Dr. Sajjad Ahmed sir, because I don't want to waste my time as well as the audience, the pious times. Let me request to the Sajjad Ahmed sir, who is a senior faculty member and the research scholar, as well as gold medalist senior academic research person. Let me request Dr. Sajjad Ahmed Mir sir to guide and ignite us. Over to Sajjad Ahmed sir. सर आपका माइक चालू कीजिए सर आपका माइक बंद है थैंक यू वेरी मच गायकवाड़ सर एंड अवसरी सर आई एम रियली थैंकफुल टू यू दैट यू इनवाइटेड मी एंड गिव मी दिस ब्लिंक्स ऑफ आई मीन द आई कैन सी द टाइम हियर टू इंटरेक्ट विद द ऑडियंस हु आर प्रेजेंट थ्रू दिस गूगल मीट आर इन टैंडम इन दिस यूट्यूब चैनल विद यू आई थैंक यू ऑल एंड गुड मॉर्निंग एवरीबॉडी हु इज प्रेजेंट हियर एंड इज इन इंटरेक्शन mode through this virtual meet. Thank you very much for inviting me. It was a guiding workshop so on an Aspire Monarch, so I tried to guide the students if they were with a part of this program, because after all it addressed to the students, because everybody is having good and great job, that's why they are here. But it's I'm directly talking to the students who are the budding scientists or the future scientists of our country, so therefore I'm I will try to share my screen and start my this talk on Inspire Monarch. Okay, fine. So I will share, and let me please confirm whether I shared it or not. So no, sir, your screen is not shared, sir. Yeah, please wait a minute. I will. Oh yeah. Yes, so, sir, is a visual. Fine. Now, here is my talk on Inspire Monarch. It's as it is an acronym, which means innovation in science pursuit for inspired research, and Monarch means we are targeting million minds, which augment the national inspiration and knowledge. So these are both acronyms in Inspire Monarch. So this talk I'm giving on behalf of the SCRT Kashmir Division, which is located in Jammu and Kashmir. So now. This is the scheme which was launched by the then Prime Minister in December 2008, and it was implemented by the Department of Science and Technology in the year 2009-2010. And then the target age is 10 to 32 years. Inspire Monarch. Actually, its Monarch is another, but Inspire scheme. It's for up for the students who are age in between 10 and 32 years, and it comprises the different components and. There are major five components of the scheme. So let me tell you, these are the five components of the scheme. One is Inspire Award, what we call the Inspire Monarch. And second is Inspire Internship. And third is Inspire Scholarship. Fourth is Inspire Fellowship. And the fifth is Inspire Faculty. Now, since I will tell you one thing, here we are dealing with the Inspire Monarch. I mean, the scheme, the part of the scheme, the component of the scheme, which is relevant to us here, I mean, in which the students from class 6 to 10th and having age in between 10 and 15 years are eligible for the Inspire Monarch.
REST Inspire internship is for 16 and 17 years of the students, I mean, which are reading in 11th, 12th classes. And then we do have Inspire scholarship for UG and PG students. And then we have Inspire fellowship for PhD scholars, and then Inspire faculty. Many of you might be knowing there are Inspire faculty in different universities of our country. And this is one another component of the scheme. But here, since I have to thrust on this first component, which is Inspire Monarch, Inspire Award, in which the students from class 6 to 10th are eligible and they can submit their ideas. Okay, so this is today's talk. So I will guide a little bit to the students on this Inspire Monarch. So what is mission? Inspire Monarch mission. This is one of the component, I mean, which is relevant to today's talk, which is Inspire Monarch. So it's actually the focus is on igniting young minds in science, because we have young minds here. We need to ignite their minds so that they will prosper in science. And what is mission? Mission is to spark something in them so that they will become innovative and they will become a critically thinker. I mean, they will critically think on the different problems they will see in day in and day out around them. So this is the mission of this scheme. And the goal is to build future science leaders, because this is the goal of scheme. Every scheme has a goal, and this scheme has a goal to build future science leaders by nurturing them through the science-based ideas, science-based principles, and science-based laws. And the focus is the practical solution for everyday challenge. Rather than they will find a problem and then let it go like this, they must have that kind of the mentality they should develop, so that they will realize this is the problem and we can find the solution of this problem. This is very important. This must be a focus of every student now. And alignment. It has an alignment with the Startup India program, as well as now we do have a new education policy. This is NEP 2020. J&K, we have already rolled out it, NEP 2020. So most of the things will be relevant to the Jammu and Kashmir, because I'm here. So the things are, it is in alignment, in synchronization with the Startup India, as well as in synchronization with the NEP 2020. Okay, fine. Now, and also the NCF, which has NCF foundational stage, as well as NCF for school education, which has been provided by Government of India in 2022 and in 2023. This is in alignment with those. So it supports it. Although the scheme starts in 2008, but the new education policy, it is completely in synchronization with that. Anyways, this is the workflow, how this will go, I mean, Inspire Monarch, and support model of Inspire Awards. If students are, they can have a screenshot of this, how we will filter out the students. Once they will, I mean, submit the ideas through the image portal, that's which is online for Inspire Monarch, and there will be a selection. Say, for example, we do have a target of 1 million, here is the 1 million, and we will filter out it at the school level. This we call the school level. I mean, this will be all done by the DST and NIF. They will filter out those ideas and give a selection of at least, I mean, the 1 lakh students throughout the country, across the country. So those, when we, the submission of the ideas is target, we are having a target, I mean, the DST and NIF is having a target of 1 million, and out of 1 million, they will select the 1 lakh ideas for the district level of the Inspire Monarch. And at the district level, there will be filtered out, the students will be selected, only 10,000. I mean, only 10,000 will be sent to the state level or UT level. And then out of 10,000, we will again filter out the students and will select only 1,000 to the national level. And at the national level, when these 1,000 students will compete, and finally we will get top 60. I mean, top 60. This top 60 will then participate in different scientific events like the FINE is called the Festival of Innovation and Entrepreneurship, and other scientific events of national repute. They will participate in that. And also the patent will be filed simultaneously when they will be selected among these top 60 ideas, or we can say innovations at national level. So this is the flow chart. The first, we have a target of 1 million. Once again, I will go to it. And then out of that, it will be filtered. I mean, NIF and DST will, they themselves will announce only around the 1 lakh ideas that will compete at the district level. And after district level, there will be a selection, and only 10% of the 1 lakh will be selected, which is 10,000. And when the 10,000 will go to the state level, and there we will select only 10%, and it will remain to the 1,000 only. And 1,000 across the country will go and compete at the national level. And there at national level, there will be selection of the top 60 students. These top 60 students will have a lot of benefits that I will discuss in later on in this talk, okay?
So now this is awareness and capacity building program, how we are dealing with this scheme. So we will try to aware the people regarding this workshop, as this is the one of the example of that Maharashtra, government is doing this, or the Department of Science Education is doing this. Free, nobody is getting any additional emoluments for this, and still you are doing this. It is very appreciable, very welcome step. So this is a kind of awareness we are doing here also. So awareness and capacity building program, to conduct a regional program. Yes, please. Dr. Meer, sir. आपकी पीपीटी नहीं दिख रही सर, पीपीटी नहीं दिख रही. Okay, sir, one minute. I will. ब्लैक दिख रहा स्क्रीन. वन मिनट सर. आणि सर एक रिक्वेस्ट होती की थोडं हिंदी मध्ये जर त्याच्यामध्ये जर आला. ओके आय विल स्पीक इन हिंदी, बट प्लीज लेट मी डू वन थिंग फर्स्ट, आय विल शेअर इट. ओके, लिटिल बिट ऑफ हिंदी आल्सो प्लीज. ओके, इफ यू पॉसिबल. फाइन. असा डाउट इज युअर पीपीटीज आर व्हिज्युअल. ओके, इज इट व्हिज्युअल नाउ? Oh, yeah, but still the screen is scattered, sir. One minute, sir. I will. Please give me a moment. And on behalf of the all Maharashtrian audience, let me request you, most of the participants from the rural sector as well as the semi-urban, so they are comfortable with Hindi. So okay, if you don't mind, you just convert your speech into Hindi too. Sir, don't worry. I will. मैं आपको हिंदी में सब कुछ बता रहा हूँ. अरे, don't worry. We are comfortable. Teachers are comfortable with English. Teacher, sir, ये तो students के लिए मैं हिंदी में बता रहा हूँ, sir. तो मैं अब ये बताने जा रहा हूँ बच्चों को कि बच्चों को इतना तो समझ में आया होगा कि हमारा क्या रहता है, कि मतलब किस तरीके से सिलेक्शन होती है. पहले एक हमारे पास 1 मिलियन मतलब 10 लाख जो NIF है, DST है, उनको 10 लाख आइडियाज लेने होते हैं. उसमें से वो फिल्टर आउट करके 1 लाख सिलेक्ट करते हैं, जो कि डिस्ट्रिक्ट लेवल में जाएंगे, और डिस्ट्रिक्ट लेवल में उसका 10% हम सिलेक्ट करेंगे और वो बन जाते हैं 10,000, जो कि स्टेट लेवल पे जाएंगे. और स्टेट लेवल पे जो 10,000 के 10% बनते होते हैं 1,000, और उसमें से 1,000 भेजेंगे नेशनल लेवल. तो ये पूरी कंट्री का मैं बोल रहा हूँ. तो नेशनल लेवल पे 1,000 बच्चा आ जाएगा, तो वो कंपटीशन करेंगे, और उस 1,000 में से हमारे 60 टॉप बच्चे वहां सिलेक्ट हो जाएंगे, और उन टॉप 60 बच्चों को बहुत और अवार्ड्स भी मिलते हैं. एक तो वो साइंटिफिक इवेंट जो हमारे नेशनल लेवल के होंगे उसमें तो वो हिस्सा लेंगे ही लेंगे, लेकिन इसके अलावा भी उनको क्या मिल रहा है वो मैं आगे आपको बताता हूँ. प्लीज आप वेट कीजिए उसके लिए. और ये हम इसके लिए क्या कर रहे हैं कि अपने अपने स्टेट्स में, अपने अपने यूटीज में हम इनके अवेयरनेस प्रोग्राम करते हैं और कैपेसिटी बिल्डिंग प्रोग्राम करते हैं. अवेयरनेस जैसे आप कर रहे हैं इस वक्त, आपके इसमें स्टेट में महाराष्ट्र में हो रहा है, साइंस एजुकेशन इंस्टीट्यूट जो कर रहा है, मतलब बहुत ही अच्छा काम कर रहे हैं. कोई एक्स्ट्रा उसके लिए कुछ नहीं ले रहा है, फिर भी ये काम करते हैं. देखिए संडे है आज, सब काम कर रहे हैं, इसका मतलब ये अप्रिशिएबल है. इसी तरह हम भी यहाँ काम करते हैं ताकि हमें बच्चों को जो है, जो ग्रास रूट लेवल पे हमारे छोटे छोटे बच्चे हैं जो 6 से लेकर 10 तक पढ़ रहे हैं, जो इंस्पायर मानक में हिस्सा लेने के लिए जा रहे हैं, उनके लिए हम ये अवेयरनेस कर रहे हैं, उनके टीचर्स को बता रहे हैं, तो टीचर्स बच्चों को फिर बोल रहे हैं. इस तरीके से हम क्या कर रहे हैं, इंटरनल कॉम्पिटिशन नॉमिनेशन क्या करते हैं, जब हम NIF वाले, जब नेशनल इंस्टीट्यूट फाउंडेशन या DST जब वो सिलेक्ट करते हैं बच्चों को, तो जब वो सिलेक्ट करते हैं उसके बाद आपको पता होनी चाहिए कि सिलेक्शन के बाद उनके अकाउंट्स में डायरेक्ट 10,000 रुपए आ रहे हैं. आजकल उनके डायरेक्ट अकाउंट में आ जाएंगे 10,000. तो फिर पहले उनसे, उससे पहले कि उनको 10,000 आ जाए, पहले स्कूल ही कॉम्पिटिशन करता है अपनी जगह. तो वो अपने बेस्ट 5 आइडियाज को सबमिट करता है, तो क्योंकि वो हर स्कूल यही चाहता है कि मेरे 5 के 5 मतलब आइडिया सिलेक्ट हो जाएं, तो इसलिए वो पहले स्कूल में ही कंपटीशन करते हैं. तो वहां जब नेशनल लेवल पे भेजते हैं तो अच्छे से 5 बेस्ट आइडियाज भेजते हैं, ताकि वो उनकी ख्वाहिश ही रहती है, उनकी चाहत यही रहती है कि मतलब हमारे 5 के 5 सिलेक्ट हो जाएं वहां पर NIF लेवल पे. क्योंकि अगर वो 5 के 5 सिलेक्ट हो जाएंगे, उन 5 के 5 बच्चों को जिनके आइडिया सिलेक्ट हुए उनके अकाउंट में डायरेक्ट 10,000 रुपीज आ जाएंगे. तो फिर अगर नए स्कूल होते हैं उनको भी हम बोलते हैं कि अगर आप रजिस्टर्ड नहीं हो NIF और DST के साथ, आप अपने ऑनलाइन पोर्टल पे जाओ और अपने स्कूल को रजिस्टर करो. वो भी हम बोलते हैं, जैसे मैं आपको एक एग्जांपल दे रहा हूं, हमने रिसेंटली यहां पर ये प्रोग्राम किया, आप देखिए वेबिनार किया था जिसमें मैं गया था, तो उस वेबिनार में भी मैंने उनको यही बताया कि मतलब आप, हमने कुछ हेल्प भी ले लिया, कुछ हमारी यहाँ पर कुछ प्राइवेट पार्टनर्स भी हैं, उनसे भी हेल्प ले ली ताकि हमारे बच्चों को फायदा मिले, वो अच्छे से अच्छे आइडिया सबमिट करें. बिकॉज आपके वहां पर महाराष्ट्र में भी बहुत सारे प्लेयर्स ऐसे होंगे जो आपको हेल्प करेंगे आपके आइडिया को एज करने में, मतलब ताकि वो इस तरह पेश किया जाए तो वो नेशनल लेवल पे जो जज होंगे उनको पसंद आ जाए, तो और आपके वो सिलेक्ट हो जाए. तो ये है, इस तरीके से हम भी यहाँ कर रहे हैं. सो आप भी कर रहे हैं, आपकी भी यही एग्जाम्पल इस वक्त जो हो रहा है वो यही हो रहा है. और फिर उसके बाद क्या होता है, शॉर्ट लिस्टिंग ऑफ आइडिया. जब हम सपोज स्कूल ने 5 के 5 आइडियाज किए सिलेक्ट और बेहतर
रहे हैं, अगर वो बेस्ट पांच आइडिया सिलेक्ट करेगा से फिर NIF अपने जो उनके जूरी मेंबर्स होते हैं उनको भेज रहा है ऑनलाइन ही, वो रहे ले लीजिए हमारे पास ये आइडियाज आए, 10 लाख का तो टारगेट है आइडिया लेने का, 1 मिलियन का तो है, लेकिन अभी तक मैं लास्ट ईयर का बोला 7 लाख आए थे, 7 लाख तो वो फॉर एग्जांपल उनके पास 7 लाख आए थे, वो 7 लाख आइडियाज अपने जूरी मेंबर्स को ऑनलाइन ही भेजेंगे और जूरी मेंबर्स उसको सिलेक्ट करेंगे, उसके बाद ही वो बच्चों को बोलेंगे कि आपका आइडिया सिलेक्ट हुआ कि नहीं हुआ, अगर हुआ तो उसको 10,000 रुपए एज एन अवार्ड मिलेगा, ताकि वो जो उसका आइडिया है, वो जो उसकी इनोवेशन है, उसको वो प्रोटोटाइप बनाए, वो 10,000 उसके लिए है। हाँ वो अलग बात है किसी को 9,000 भी लगे, लेकिन कोशिश करनी चाहिए कि मतलब आपका मॉडल जो है वो प्रेजेंटेबल है, वो अच्छा है तो दिखने भी अच्छा लगना चाहिए, क्योंकि आपके पास अब 10,000 रुपए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया दे रहे हैं थ्रू NIF, DST एंड NIF, तो उन 10,000 रुपए को आप यूटिलाइज करोगे इफेक्टिवली, अच्छे से दानिशमंदी के साथ यूज करोगे, ताकि आपका जो वो प्रोटोटाइप आपके आइडिया पे बनेगा वो अच्छा सा बन जाएगा। और फिर उसके बाद जब आपकी सिलेक्शन हो गई NIF की, आपके 10,000 भी अकाउंट में आ गए, उसके बाद आपको डिस्ट्रिक्ट लेवल पे जाना है, डिस्ट्रिक्ट लेवल पे आपको कॉम्पिटिशन करना है, क्योंकि वहां पर डिस्ट्रिक्ट लेवल पे जो आपको 10,000 ही पूरे कंट्री में बोलता हूँ, पूरे कंट्री में 10,000 ही उनको लेने हैं फिर उसमें सिलेक्ट करके, जो कि फिर स्टेट लेवल के लिए जाएंगे। इसीलिए मैं बोल रहा हूँ अपने आइडियाज को अच्छे से रख लो, और अपना आइडिया बोलना भी आना चाहिए, इसीलिए अपने टीचर्स के साथ, जो आपका मेंटर टीचर रहेगा उसके साथ डिस्कशन किया करो कि हम अपने आइडिया को, अपनी बात को कैसे रखेंगे, ताकि जो वहां पर जूरीज होंगे उनको आपका आइडिया समझ में भी आना चाहिए। ऐसा नहीं कि उनको समझ में नहीं आएगा, आपका आइडिया अच्छा होगा लेकिन उनको समझ में नहीं आया तो वो आपको सिलेक्ट नहीं करेंगे। तो प्लीज ऐसा कीजिए कि जो आपका मेन क्रक्स है वो बोलना आना चाहिए, कि आपके आइडिया के पीछे जो मेन चीज है वो क्या है, वो आपको कन्वे करना आना चाहिए। हाँ बेशक अपनी लैंग्वेज में कीजिए, जो भी आपकी लैंग्वेज है आप अपनी लोकल लैंग्वेज में बोल सकते हैं, लेकिन बात करनी आनी चाहिए, अपना आइडिया बोलना आना चाहिए, उसका खास ख्याल रखेंगे बच्चे। उसके बाद आप स्टेट लेवल पे जाएंगे, जब डिस्ट्रिक्ट लेवल में वो 10,000 जो मैंने ऑलरेडी पहले आपको वो स्लाइड दिखाया था, तो फिर स्टेट लेवल पे पूरे यहाँ पर तो 10,000 आ जाएंगे पूरे कंट्री में, उन 10,000 में से हमें 1,000 ही सिलेक्ट करने हैं। तो रफली मैं बोलता हूँ, हमें बोला जाता है कि 10% जो आपको स्टेट लेवल पे आ जाएगी उनका 10%, क्योंकि उनको पता होती है जो NIF होता है, उनको पता होता है उनके पास 10,000 आए पूरे कंट्री में, तो हमें उसका 10% 1,000 बनता है, उनकी उसकी प्रिपरेशन होती है, तो इस तरीके से हम वहाँ सिलेक्शन करते हैं। सो 10,000 पूरे कंट्री में आ जाएंगे, तो उनमें से हमें 10% लेने, इसका मतलब 1,000 सिलेक्ट करने पूरे कंट्री में। तो इसका मतलब यह है कि वहां पर भी आपको वही बात जो मैं पहले बोल रहा हूं, आपको टू द पॉइंट रहना चाहिए, और आपको अपना आइडिया अपने जूरी मेंबर जो वहां पर होंगे, वो लर्नड एंड एबल्ड जूरी मेंबर्स होंगे, उनको बोलना आना चाहिए आपका आइडिया क्या है, और उसमें मैं बताऊंगा फिर क्राइटेरिया क्या है। देखिए ये क्राइटेरिया है, इसका फोकस यही रखना है कि किस बेस पे आप की सिलेक्शन होगी, यानी जो जूरी मेंबर्स हैं वो किस बेस को देखकर आपको सिलेक्ट करेंगे, वो आपको सिलेक्ट करेंगे कि आपका आइडिया नॉवेल्टी पे बेस नया है, ये कोई पुरानी चीज तो नहीं बोल रहे हैं, कोई नया है क्या, तो वो देखेगा ये नया है कि नहीं है, एक ये। दूसरी बात सोशल एप्लीकेबिलिटी है, यानी कि ये काम आने वाली चीज है, लोगों में कहीं पर फायदा पहुंचाएगा, इसकी वो एप्लीकेबिलिटी है। दूसरा एनवायरमेंटल फ्रेंडलीनेस, मतलब एनवायरमेंट को ये पोल्यूट नहीं करना चाहिए, हमारा जो एनवायरमेंट है उसको खराब नहीं करना चाहिए, वो भी वो देखते हैं। तो जब बच्चा इसको देख रहा है, मेरी टॉक को सुन रहा है, प्लीज जब वो जज के पास बयान करेगा, जो भी बोलेगा, तो ये चीजें इनका ख्याल रखेगा, तो उनको जूरी मेंबर को लगना चाहिए नॉवल है, ये नया है, उसको लगना चाहिए आपके आइडिया की सोशल एप्लीकेबिलिटी है, उसको लगना चाहिए कि ये एनवायरमेंट को पोल्यूट नहीं कर रहे हैं, खराब नहीं कर रहे हैं। और दूसरी बात, ये यूजर फ्रेंडलीनेस होने चाहिए, मतलब आसान होना चाहिए इस्तेमाल करने में, ऐसा ना हो कि किसी को इस्तेमाल ही करना नहीं आए बाद में, तो ऐसा भी आपका आइडिया होना चाहिए। और दूसरी बात, अगर ऐसा कोई चीज होगा बाजार में, अगर होगा, क्या जो आपने चीज बनाई उसमें से उससे ज्यादा एडवांटेज है, फॉर एग्जांपल एडवांटेज में मिसाल के दो रहा हूं कि आपका चीज उस जो ऑलरेडी एग्जिस्ट हो रहा है उससे सस्ता है कि नहीं, अगर सस्ता है तो ये एडवांटेज बन जाएगी। दूसरी बात, अगर कोई चीज है आपने जो चीज बनाएगा वो उससे हल्का होगा, वो पोर्टेबल होगा, तो उससे भी एडवांटेज। इसको मैंने एक दो एग्जांपल दिए, ये होते हैं एडवांटेज, कि अगर ऑलरेडी कोई आइडिया है आपने वो दे दिए, लेकिन उस आइडिया में आपने कुछ चीजें ऐसे बनाई कि जो ऑलरेडी एग्जिस्ट डिवाइस होती है आपकी डिवाइस में कुछ फायदे हैं, तो प्लीज वो फायदे बता लेना, उसी बेस पे आपका वो वाला चीज सिलेक्ट हो जाएगा अगर वो ऑलरेडी एग्जिस्टेड होगा। दूसरा, तो जब आप नेशनल लेवल पे जाओगे, वहां पर 1,000 जो स्टेट लेवल से सिलेक्ट होकर नेशनल लेवल पे जाएगा, और वहां पर वो 1,000 बच्चे जो मैंने बोले पूरी कंट्री से जाएंगे, उसमें से आपको पता है कि टॉप 60 को चूज किया जाएगा। और क्या है कि उन टॉप 60 को क्या क्या मिलेगा आपको पता है बच्चों? उन टॉप 60 को ये है कि पहले को नेशनल अवार्डी तो बन ही गए, पहले उनके एजाज ये है, उनको ये चीज मिलेगा। दूसरी बात, उनको क्या मिलेगी? उनको साइटेशन मिलेगी, एक सर्टिफिकेट मिलेगी बचपन में ही, और जबकि वो 6 से लेकर 10 तक ही पढ़ रहे हैं, तो पहले से ही वो नेशनल कंपटीशन में जीत के आएंगे, ये पहला ही ऑनर है उनके लिए। सेकंड थिंग, उनको कैश भी कुछ अवार्ड मिलेगा वहां पर, जैसे लास्ट ईयर 25,000 थे,
इसी तरीके से आपको और एक चीज भी मिलने वाला जो मैं आपको बताऊं कि आप बड़े जो कंपटीशन हो रहे हैं हमारे कंट्री में बड़े बड़े लेवल पे, जैसे फाइन हो रहा है फेस्टिवल ऑफ इनोवेटर्स एंड एंटरप्रेन्योर्स, उसमें भी आपको हिस्सा मिलने का मौका मिलेगा। उसके अलावा जैसे साइंस विलेज प्रोग्राम हमारा एक ही नेशनल लेवल पे हो रहा है, उसमें भी आपको पार्टिसिपेट कराने का मौका मिलेगा। आपको कुछ खर्च नहीं करेगा, आपके जेब से कोई एक रुपए भी नहीं मांगेगा, सारा का सारा गवर्नमेंट ऑफ इंडिया आपकी खर्च करेगा, बिकॉज उनको लगेगा कि आप हमारे टैलेंटेड बच्चे हो। तो टैलेंटेड बच्चे के लिए कुछ भी कर सकती है गवर्नमेंट, बस बशर्ते कि आप में टैलेंट हो। और दूसरी बात ये कि आपको ना जापान, हम एक प्रोग्राम है NIF DST और जापान गवर्नमेंट, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया गवर्नमेंट ऑफ जापान के बीच में एक प्रोग्राम है जिसको हम बोलते हैं सुकुरा, वो है स्कूल एक्सचेंज प्रोग्राम। उसमें एक्सचेंज में क्या करते हैं, यही बच्चे जो टॉप 60 में आते हैं उन्हीं बच्चों को हम जापान भेजते हैं, और जापान वाले क्या करते हैं वो वहां से उसको एक चीज एक ऑफर करते हैं कि अगर आप यहाँ पर हमारी हायर स्टडीज करना चाहते हो आपको वो हायर स्टडीज फ्री मिलेंगे। मतलब आपको जापान में जो भी हायर स्टडीज आपको करनी पड़ेगी वो वहां पर आपको फ्री मिलेगी, प्रोवाइडेड आप इन टॉप 60 में होंगे। न कि ये मैं आपको एक और बात बताने जा रहा हूँ, इन टॉप 60 को बाय डिफॉल्ट मतलब खुद ब खुद कुछ नहीं करना बच्चों को, जब वो टॉप 60 में आ जाएंगे उनको खुद ब खुद पेटेंट हो जाएगा, जो उनकी जो आइडिया है जो उनके जो डिवाइस बनाई होगी वो पेटेंट होगी। पेटेंट का मतलब अगर वो कोई भी कंपनी बाद में इस्तेमाल करेगी जो उसकी रॉयल्टी है, सपोज रॉयल्टी कितनी भी होगी 10% 20%, सपोज वो 100 रुपए का होगा वो चीज, आपको अपने 10-20 रुपए मिल जाएंगी। इसको हम बोलते हैं स्टूडेंटप्रेनर। स्टूडेंटप्रेनर वो होता है कि जो अपनी जो स्टूडेंट ही होगा शागिर्द ही होता है तभी से उसके अकाउंट में पैसे आने शुरू हो जाएंगे। आपको करना तो कुछ नहीं, करना तो कंपनी वालों को है, लेकिन फायदा आपको मिल जाएगा। तो इतने सारे फायदे हैं बच्चों अगर आप इसमें ध्यान दोगे, बट थोड़ा सा आपका माइंड की जरूरत है, एक आइडिया होना चाहिए जो कि रेवोल्यूशनरी आइडिया होगा। छोटे छोटे आइडियाज मैं आपको बताऊंगा कुछ एग्जांपल, आगे आपको मजा आ जाएगा कि मतलब हमें कुछ, हम आपको रॉकेट साइंस नहीं बोलने के, हम आपको वो चीजें नहीं बोलेंगे जो आइंस्टाइन को ने की, हम आपको वो चीजें नहीं बोलेंगे जो न्यूटन ने की। हमें पता है आपके पास रिसोर्सेज नहीं है, आपको वही बोलेंगे जो आपको 10,000 में हो जाएगा, आपको ज्यादा कुछ नहीं बोलेंगे हम। देखिए अब आगे, अब फिर हम क्या करते हैं इसमें, जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया है थ्रू DST एंड NIF हमें बोलते हैं कि आप कोलेबरेशन कर सकते हो, आप ट्रेनिंग प्रोग्राम रख सकते हैं। हर किसी स्टेट में NIF ने अपनी सेल रखी है, जैसे जम्मू एंड कश्मीर में NIF की सेल है, हम बोलते हैं उसका NIF JNK सेल, आपके वहां पर भी होनी चाहिए, होगी वैसे NIF महाराष्ट्र सेल। तो वो क्या करते हैं, वही एक मेंटरशिप प्रोग्राम करते हैं। वहां पर वो मेंटरशिप प्रोग्राम किसको करते हैं, जो स्टेट लेवल पे सिलेक्ट होंगे होंगे और जो नेशनल लेवल पे जा रहे हैं, यानी जो मैंने बोला पूरे कंट्री में 1000 सिलेक्ट होंगे स्टेट लेवल्स में और वो कि नेशनल लेवल पे जा रहे हैं, उन 1000 बच्चों को अपने अपने स्टेट में जो NIF सेल है, जो बड़े बड़े इंस्टीट्यूट हैं, बड़े बड़े साइंटिफिक इंस्टीट्यूट हैं, टेक्नोलॉजिकल इंस्टीट्यूट हैं, वहां ले जाएंगे और उनके उस मॉडल को और एजिंग करेंगे, यानी और अच्छा बनाएंगे। और वहां पर उनको एक प्रोविजन है कि अगर उस मॉडल पे आपको 25,000 तक और खर्च हो जाएंगे, यानी जो आपने 10,000 मिले थे आपके अकाउंट में आ गए उनके अलावा मैं बोल रहा हूँ, जब आप स्टेट लेवल पे सिलेक्ट होकर नेशनल लेवल पे जाओगे आपको एक मेंटरशिप प्रोग्राम किया जाएगा और उसमें आपका जो आइडिया डिवाइस है प्रोटोटाइप है अगर उसको और 25,000 तक लगेंगे तो वो भी जो आपके स्टेट में NIF की सेल होगी वो खर्चा करेगी, कर सकती है, और वो भी बड़े बड़े इंस्टीट्यूट में बड़े बड़े साइंटिस्ट के साथ, बड़े बड़े प्रोफेसरों के साथ जिनमें बड़ी बड़ी लैब्स होंगी, वहां उनके साथ आपको टाई अप कराएंगे, कोलैबोरेट कराएंगे। यूजुअली ये NIT IIT में जा रहे हैं बिकॉज वहीं पर वर्कशॉप अच्छे होते हैं, वहां पर आपको आपके उस आइडिया उस प्रोटोटाइप को थोड़ा सा और अच्छा बनाएंगे ताकि नेशनल लेवल पे प्रेजेंटेबल रहे, क्योंकि नेशनल लेवल पे जूरी मेंबर को टाइम नहीं होता है, आपको छोटे से टाइम में अपनी बात बोलनी है, उसका प्लीज ख्याल रखिएगा। और सेकंड में आपको ये कुछ बता रहा हूँ, ये जो टॉप अवार्डीज है NLPCs के, जैसे यहाँ पर मैं दिखाऊंगा, ये हमारा मेंटरशिप वर्कशॉप जब हुआ था तो ये हमने किया था यहाँ पर, जहाँ हमारा एक IOE है, इंस्टीट्यूट ऑफ इंजीनियरिंग है, इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी है, जो कि कश्मीर यूनिवर्सिटी के साथ एफिलेटेड है, वहां पर इस साल किया, लेकिन हम मुख्तलिफ जगह करते हैं, कभी कभी NIT में करते हैं नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी, और कभी कभी IIT में हो सकता है जैसे जम्मू में है, तो लेकिन इस साल हमने रिसेंटली किया था इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी जो कि कश्मीर यूनिवर्सिटी का है। और ये जो नेशनल लेवल हो गई थी, 10th नेशनल लेवल जो हो गई थी लास्ट ईयर, जिसमें आपके सारे सर भी थे तो हम भी थे वहां पर, ये हैं उसके कुछ फोटोग्राफ्स, ये नमिता मैम है जो इसकी हेड है, जो इस रेस्पायर मानक को चला रही है, और ये देखिए ये फोटोग्राफ जो हमारे मिनिस्टर साहब साइंस एंड टेक्नोलॉजी के स्टेट मिनिस्टर थे, तो वो जो है जो जम्मू कश्मीर से हैं डॉक्टर जितेंद्र जी वो थे, और ये हमारे रानाडे सर हैं जो कि डायरेक्टर हैं NIF के, ये भी थे। तो ये हमारा टीम जब गया था वहां पर, मैं आपको कुछ बता रहा हूँ, आपको इस तरह जब आप स्टेट लेवल से नेशनल लेवल के लिए जाओगे तो लास्ट ईयर जो 10th NLPC हो गई थी उसमें ऐसे कैबिन बने थे, देखिए अलग अलग स्टूडेंट्स के लिए अलग अलग कैबिन, और
पीछे से कंप्यूटर्स भी थे और सर आपकी पीपीटी विजिबल नहीं है सर, फिर से मैं पीपीटी विजिबल नहीं है, मैं फिर से शेयर करता हूँ एक बार सर, एक बार दीजिए सर वन मिनट सर, एक बार मैं भी करता हूँ शेयर, एक मिनट शायद कोई सर सेटिंग में प्रॉब्लम है। हाँ सर, सो दैट्स व्हाई समटाइम्स व्हाट हैपेंस दिस योर पीपीटीज आर स्कैटर्ड। नो सर एक्चुअली द पीपीटीज आर नॉट लुकिंग जस्ट लाइक द नॉर्मल वन, इट इज स्कैटरिंग वन एंड व्हेन यू ट्राई टू ओपन इट इट डिसअपीयर ऑटोमेटिकली, वो ऑटोमेटिकली डिसअपीयर हो जाते हैं। ओके सर वन मिनट में फिर से एक बार ट्राई करता हूँ इसको शेयर करने की, हो जाता है इसमें हो सकता है सर इंटरनेट प्रॉब्लम कुछ होगी सर, प्लीज आप देखिए अब हो रहा है। नॉट सर नॉट बट समवन सर जस्ट अगेन सर कुछ यस नाउ यस सर यस नाउ इट इज विजुअल आ गए आप सर ये आ गए सर हां यस सर मेक इट सर यस सर इट इज विजुअल। ओके सर, सो स्टूडेंट्स आपको इस तरह नेशनल लेवल पर जब लास्ट नेशनल लेवल थी 10th नेशनल लेवल इंस्पायर माना कि इस तरह स्टूडेंट्स को कैबिन मिले वहां पर, यानी एक टेबल था उसके पास जिस टेबल के ऊपर वो अपना ये मॉडल रखेंगे, और सेकंड जो पीछे से उनको पूरा चार्ट दिया गया था जिसमें वो पूरी डिस्क्रिप्शन लिखी थी कि ये मॉडल क्या है, ताकि जो वहां पर विजिटर्स आ रहे थे उनके लिए कि इन बच्चों ने क्या किया। एक बात मैं आपको बताऊं सब बच्चों के लिए कि ज्यादा बड़ा भी प्रोटोटाइप नहीं होना चाहिए, जो जो बड़े बड़े प्रोटोटाइप होता है ना वो हैंडल करना मुश्किल हो जाता है, तो आप बच्चों के लिए एक रिक्वेस्ट है कि मतलब अपने प्रोटोटाइप को छोटा ही रखना चाहिए, बस आपका आइडिया मजबूत होना चाहिए, बाकी वो जूरी मेंबर्स वहां समझते हैं। तो यही कैबिन आपको मिलेगा, मैंने इस बच्चे को इसलिए रखा यहाँ पर क्योंकि यही बच्चा जम्मू एंड कश्मीर से नेशनल लेवल पर सिलेक्ट हुआ था जो टॉप 60 में आया। अगर आप एक बात आप यहाँ पर देखोगे कि उस बच्चे के पास देखो ना छोटी छोटी सी एक डिवाइस है, जिसे आप लेफ्ट साइड में देखेंगे यहाँ पर छोटी सी एक डिवाइस है कि जिसके हाथ नहीं होंगे उसके लिए उन्होंने क्या किया था, एक बैंड बनाया था, उस बैंड में एक पेन फंसेगा, यानी राइटिंग टूल यानी राइटिंग पेन फॉर ए हैंडलेस पर्सन बनाया था इसने एक छोटी सी डिवाइस, जबकि वहां पर इतनी बड़ी डिवाइस लाई थी बच्चों ने, लेकिन एक छोटी सी डिवाइस ने वहां पर काम किया इस बच्चे के लिए। आइडिया स्ट्रांग था, कंक्रीट था, मॉडल छोटा था, इट डजंट मैटर, लेकिन बात करनी उसको आई, उसने अपना कन्वे किया, तो ये हमारा टॉप 60 में बच्चा आएगा। आदिल बरा में आगे उसके उसके बारे में बात करूंगा, और ये मैं थोड़ा स्किप करूं बिकॉज आपको मैंने ऑलरेडी बताया किस तरह आपका नाम फ्लैश हो जाएगा, किस तरह आपको कैबिन मिलेंगे वो मैंने आपको बताया। ये हमारे बच्चे जब एनएलईपीसी में हिस्सा ले रहे थे, स्टेट लेवल में सिलेक्ट हो गए थे, ये वो सारे 11 के 11 बच्चे कश्मीर से थे और 17 थे टोटल हमारे, जम्मू से 6 थे और 11 थे कश्मीर से, हम यहाँ पर बैठे थे और डिस्प्ले कर रहे थे, ये उनको साइटेशंस मिली, सर्टिफिकेट्स मिली, उन्हीं सर्टिफिकेट्स को वो दिखा रहे हैं और ये सर्टिफिकेट थ्रू आउट लाइफ उनके साथ रहेगी और माशाल्लाह सब उनको तारीफें करेंगे, नहीं आप बच्चे बचपन से ही बहुत अच्छे थे और इनको एक एक्सपोजर मिला, एक्सपोजर के साथ साथ इन्होंने बड़े बड़ी पर्सनैलिटीज के साथ वहां पर कॉन्टैक्ट हुआ और ये जो नेटवर्क बनती है बड़े बड़े लोगों के साथ आपके कॉन्टैक्ट बनते हैं, उससे जो आपके ड्रीम्स में जैसे पर लगने शुरू हो जाते हैं, आपके ड्रीम जैसे लगने जा रहे हैं कि ये नजदीक है आपको, वरना जब आप घर में दूर रहते हो किसी रिमोट विलेज में आपको लग रहा है क्या हमें कोई देख रहा है, क्या हमें कोई सुन रहा है, लेकिन जब आप ऐसे प्रोग्राम्स पे आ रहे हैं आपको लग रहा है पूरी दुनिया हमें सुन रहा है, हमें सब देख रहे हैं और आपको ये छोटा सा विलेज दिखने लग रहा है ये दुनिया, यही होता है एक्सपोजर, ये कम से कम इन बच्चों को मिले, फिर नेशनल लेवल पे ये टॉप 6 में आए ना आए लेकिन वहां हिस्सा लेना ही इनके लिए बहुत ही बड़ी चीज है। तो इसी तरह आप बच्चों जब सिलेक्ट हो जाओगे आपको भी इसी तरीके से एक्सपोजर मिलेगा, और ये बच्चे मैंने देखा जब पहले ये नेशनल लेवल पे गए थे इनकी बॉडी लैंग्वेज एक थी, और जब ये वहां से पार्टिसिपेट करके वापस आ गए उनकी बॉडी लैंग्वेज दूसरी थी। ये अवसरी सर भी आपको बताएंगे उसके बच्चों के साथ भी ऐसा हुआ था, इनकी बॉडी लैंग्वेज ही चेंज हो जाती है आफ्टर एक्सपोजर, और यही वही बच्चे हैं जिनको ये एक्सपोजर मिला है जो हम दिल्ली में नेशनल लेवल पे हमने वहां पर पार्टिसिपेट किया था। और ये देखिए ये एक बच्चा था जिसने सेकेंड एनएलपीसी अवार्डी है, वो सेकेंड, ये जो मैं पहले बात कर रहा था जिसमें मैं गया था वो तो 10th थी ना, ये सेकेंड वाली नेशनल लेवल है जो इंस्पायर माना की एनएलईपीसी मतलब नेशनल लेवल एग्जीबिशन एंड प्रोजेक्ट कंपटीशन, ये उसकी अब्रिवेशन है, एक्रोनिम है एनएलईपीसी नेशनल लेवल एग्जीबिशन एंड प्रोजेक्ट कंपटीशन, ये सेकंड वाली है, इससे पहले मैं 10वीं वाली की बात करता हूं, ये सेकंड वाली, छोटा सा बच्चा है इस वक्त, ये बच्चा अब बड़े आईटी में है इस वक्त, इस बच्चे को भी उस वक्त एक्सपोजर मिला था। और बाय द वे मैं आपको बताऊं हमारे यहाँ पर डाइट है, इसका बाप फादर जो हमारे यहाँ पर एससीईआरटी में भी काम कर रहे हैं डाइट में प्रिंसिपल है, इसी बच्चे का फादर जो सेकंड एनएलपीसी में हमारा नेशनल अवार्डी बना था, इस बच्चे का फादर हमारे एससीईआरटी में डाइट जो एसोसिएट है उस डाइट का प्रिंसिपल है, यही वो बच्चा है। और मैं आपको बताऊं इसका नाम था शुएब यूसुफ जान,
इसने क्या किया था उस वक्त, कुछ रेलवे के बारे में बताया था कि कैसे हम उसको सैनिटेशन उसकी बढ़ाएंगे, मतलब जो उसमें वेस्ट आ जाता है उस वेस्ट को हम कैसे इस्तेमाल करेंगे किसी ऐसी चीज में। ये बड़ा जवान बच्चा है लेकिन इसको इतना एक्सपोजर मिला, फिर इसने पढ़ाई ही बाहर की, क्योंकि ऑलरेडी मैंने पहले ही आपको बताया जिसको पहले ही एक्सपोजर मिलता है उसको सब चीजें पता चलती है, फिर उसको एक रास्ता भी मिल जाता है। इस वक्त छोटा दिखता है, ये पता है ये कब की बात है, लिखा है 2012 की बात है, तब से लेकर आज तक 13-14 साल हो गए हैं, तो समझ लीजिए कि ये कितना बड़ा जवान बच्चा होगा इस वक्त। ये तब पढ़ता था 7th में, तो इसकी एज 13 इयर्स की तब होगी, और 13 डाल दीजिए, इस वक्त जवान बच्चा 26 इयर्स ओल्ड होगा। नाउ हमारी एक बच्ची है, उसका फोटोग्राफ मेरे पास नहीं था, मैं इसलिए बच्चों को बोल रहा हूँ, ये वो चीजें हैं जो सिलेक्ट हुए नेशनल लेवल पे टॉप 60 में, इसलिए वो बता रहा हूँ ताकि आपको हिम्मत मिल जाए कि टॉप 60 में आना कोई बड़ी बात नहीं है, क्योंकि ये गाइडिंग वर्कशॉप था, मैंने सोचा आपको गाइड ही किया जाए। तो ये है मल्टी फ्रूट हार्वेस्टर, उसने क्या, हमारे कश्मीर में एप्पल वगैरह बनते हैं तो वो हार्वेस्ट किए कैसे करते थे, कैसे हम उसको हार्वेस्ट करें उन एप्पल्स को, उसके लिए इसने आयमन इकबाल ने एक डिवाइस बनाई थी। मैं बच्चों एक बात आपको बताऊं, पूरा मैं ये स्लाइड में नहीं लिख पाया कि इसने क्या किया, लेकिन मैंने पूरी इसकी डिटेल अपनी बुक में लिखी है जो अमेजोन पे अवेलेबल है, जिसकी लिंक में मैं लास्ट में दूंगा, उसका पता है, मतलब मैं उस बुक को आप ला सकते हैं या अपने कोई स्कूल में ला सकते हैं, अगर आप नहीं ला पाओगे तो स्कूल में ला सकते हैं, उसका 200 समथिंग उसका कॉस्ट है, बट जरूरी नहीं है आप लाओगे, आप स्कूल ही ला सकते हैं तो वहां पढ़ सकते हैं। पूरे डिटेल में मैंने लिखा कि इस अयमन इकबाल ने क्या किया है, और अगर डाइट्स लाएंगे या जो भी इंस्टीट्यूट वहां पर लाइब्रेरी में रखेंगे तो वो अच्छी बात है, ताकि लाइब्रेरी से फ्री मिलेगी इन बच्चों को। नाउ सेकेंड थिंग है, ये हमारी 4th NLPC अवार्डी है, इसने एक कंसेप्ट दिया था साइंटिफिक सोसाइटी, ये भी 4th में, जो 4th नेशनल लेवल हुई थी इंस्पायर मानक की, वहां पर ये टॉप 60 में आ गई। इसका नाम है महविश मुश्ताक। इस महविश मुश्ताक ने क्या बनाया था, इसने एक कंसेप्ट दिया था कि साइंटिफिक सोसाइटी क्या होती है, हम एक ऐसी सोसाइटी बनाएंगे जिसका नाम हम साइंटिफिक सोसाइटी देंगे, मतलब कंसेप्ट ये था कि वहां पर हम सोलर एनर्जी इस्तेमाल करेंगे, वहां पर हम हीट एनर्जी को कन्वर्ट करेंगे, एक कंसेप्ट दिया था जो लोगों को बहुत पसंद आया उस सोसाइटी के बारे में। हो सकता है फ्यूचर में कुछ कंसेप्ट्स ऐसे आएंगे, कुछ कॉलोनीज ऐसे बन जाएंगे जहां पर हम उनको साइंटिफिक सोसाइटीज बोलेंगे, जहां पर सिर्फ हम साइंटिफिक प्रिंसिपल्स यूज करके अपने आप को कॉस्ट इफेक्टिव बनाएंगे और एनवायरमेंटल फ्रेंडली भी बनाएंगे, यानी ग्रीन सोसाइटी भी हम उसको बोल सकते हैं बाद में। नाउ सेकंड, ये बच्ची हमारी 5वीं नेशनल लेवल पे टॉप 60 में आ गई, इसीलिए इनका फोटोग्राफ मैं यहाँ डाल रहा हूँ ताकि आपको हिम्मत हो जाए। ये भी छोटे छोटे बच्चे, क्लास 8th की थी, 5वीं वाली NLPC जो 2015 में हुई थी, तो 6-7 दिसंबर में, ये वो बच्ची हैं जिसने एक नमदा मशीन बनाई। वो नमदा मशीन क्या, मैं आपको बताऊं, क्योंकि हम कश्मीर में चार पाई पे नहीं बैठते हैं, हम कश्मीर में सीधे ग्राउंड पे बैठते हैं, तो ग्राउंड पे हम बिछा रहे हैं एक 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 मतलब फर्श, उस फर्श को हम बोलते हैं नमदा, वो एक किस्म का फर्श होता है जिसको हम नमदा बोलते हैं। इसने वही मशीन बनाई जो हमारे पास ऑलरेडी मशीन थी। मैं आपको ऐसे बताऊं, अगर एक दिन में एक नमदा उनको बन रहा था जो ऑलरेडी वो डिवाइस थी, लेकिन इस बच्ची ने ऐसी डिवाइस बनाई कि एक दिन में 4 नमदा बनी। इसका ये मतलब है जो ऑलरेडी एग्जिस्टिंग डिवाइस थी उससे इसकी डिवाइस इसलिए बेहतर है क्योंकि उनको जो एक दिन में एक ही नमदा बनता था, फर्श बनता था, इसने इसकी मशीन में एक दिन में 4 बनते थे। तो खुद प्रणब मुखर्जी ने, द देन प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया, इस बच्ची को नवाजा इनाम से। ये देखिए, क्या प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया आप सबको मिलेगा ऐसे ही? नहीं मिलेगा। वो आपको तभी मिलेगा जब देखो ये चीजें आपके साथ होगी। देखो बच्चों को एक फायदा है, एज है, अगर वो थोड़ी सी मेहनत करेंगे, आपको बड़े बड़े लोग जिनका मतलब वो ऐसे नहीं मिलते हैं, लेकिन इन इवेंट्स की वजह से आपको वो सारे मिलेंगे और आपको हिम्मत मिलेगी, आपका फ्यूचर ब्राइट हो जाएगा, ये मैं आपको बता रहा हूँ। आप देखिए नेक्स्ट, ये हमारी एक और जो 8वीं नेशनल लेवल हो गई थी इंस्पायर मानक की, हमारी जम्मू एंड कश्मीर से टॉप 60 में जो बच्ची चली गई थी 8वीं नेशनल लेवल एग्जीबिशन एंड प्रोजेक्ट कंपटीशन में, तो उसका नाम है महविश रियाज। महविश रियाज ने क्या बनाया, इसने एक लिड ओपनर बनाया, मतलब जो हमारी लैब्स में, मैंने भी कितनी बार लैब्स में काम किया था, हमारी केमिकल बोटल्स हुआ करते थे, वहां पर हम सीधे अपने नाखून से वो निकाल रहे थे, वो अंदर जो पड़ा है ना, यहाँ पर प्लास्टिक का एक लिड होता है ताकि वो केमिकल ना गिरे, तो हम वो अपने नाखून से उठा रहे थे और उसमें टाइम भी लगता था लेकिन फिर भी करते थे। लेकिन हम क्या कर रहे थे, या बहुत सारे लोग क्या करते थे, वो उस पर ध्यान नहीं देते थे, वो इस पर ध्यान नहीं देते कि हमें तकलीफ होती है। यही तो प्रॉब्लम होती है, हमारे बच्चे बोलते हैं हमें प्रॉब्लम नहीं दिखती है, प्रॉब्लम होती है लेकिन हम उस पर ध्यान नहीं देते हैं। इस बच्ची ने ध्यान दिया, इसने क्या किया, इसने एक ऐसी चीज बनाई, स्पिंडल बनाई, तो वो उसमें बंद हो जाती है स्पिंडल, उसमें वो चूड़ियां बनाई, और जब वो चूड़ियां बनाई उसमें जब फंस जाती हैं तो उसको पुल करते हैं, वो एकदम निकलते हैं, हाथ भी नहीं जलते हैं, जैसे सल्फ्यूरिक एसिड हमारे पास होगा,
नाइट्रिक एसिड हमारे पास होगा, उसको हम डायरेक्ट हाथ नहीं लगा सकते, हाथ जल जाएंगे। तो हम अपने हाथ जला रहे थे, नाखून हमारे पीले हो रहे थे इससे, फिर भी हमें ये डिवाइस नहीं थी, लेकिन इसने वो डिवाइस बनाई। छोटा सा आइडिया, देखो इसमें 100 रुपए भी नहीं लगा उसको, लेकिन फिर भी आइडिया बहुत सारों को पसंद आया। तो लीड ओपनर ऑफ बोटलिंग लेबोरेटरीज, ये महेश रियाज को टॉप 60 में ली गई 8वीं नेशनल लेवल एग्जीबिशन प्रोजेक्ट कंपटीशन में, और वो गवर्नमेंट हाई स्कूल से है, किसी प्राइवेट स्कूल से नहीं है, गवर्नमेंट हाई स्कूल से। ये 2021 में हुआ था वर्चुअल मोड में, क्योंकि ये कोरोना वायरस था इसलिए वर्चुअल मोड में इसकी सिलेक्शन हो गई। अब ये देखिए महेश रियाज, मैं शाहिदा बानू, ये है शाहिदा बानू, 8th NLPC। अगेन जितेंद्र जी आप देख सकते हैं खुद उनके काउंटर पे चले गए, और ये महेश रियाज थी 8th NLPC में, टॉप 60 में चली गई, और ये भी गवर्नमेंट स्कूल से, गवर्नमेंट बॉयज मिडिल स्कूल। उसके साथ ही टीचर है ना, इसका नाम है रियाज साहब, ये रियाज साहब भी हमारी गवर्नमेंट स्कूल के टीचर है, बहुत ही मेहनती है, हम बहुत रेस्पेक्ट करते हैं इसकी, हमेशा अच्छा काम करता है हमारे लिए मेंटरशिप का स्टूडेंट्स के। और ये महेश रियाज ने क्या किया था मैं आपको बताऊं बच्चों, इसने भी 8वीं NLPC में टॉप 60 में आ गई। महेश रियाज जो है, महेश रियाज ने एक ऐसी चाबी बनाई कि जब हम गाड़ी में चाबी लगाएंगे, गाड़ी स्टार्ट करनी होगी, वो तब तक स्टार्ट नहीं होगी जब तक आपकी लाइसेंस नहीं होगी गवर्नमेंट ऑफ अपनी स्टेट की, जो आपकी स्टेट की गवर्नमेंट है, जब तक उनकी लाइसेंस आपको ड्राइविंग की नहीं होगी तब तक आपकी व्हीकल स्टार्ट ही नहीं होगी। ये देखिए इसने बच्चे ने क्या आइडिया दिया, कौन सी चाबी बनाई और काम भी कर रही है, और इस आइडिया को बहुत सराहा गया, और इसका नाम रखा है व्हीकल चिप विद फिंगरप्रिंट सेंसर टू डिटेक्ट एज एंड लाइसेंस नंबर, एज भी और लाइसेंस नंबर भी दोनों दिखाएगी ये चाबी। और मैं इस बच्ची का बोलूं आपको, टॉप 60 में आकर इसका पेटेंट भी हुआ, और इसका ये जापान भी चली गई। और इसके अलावा आप बच्चों के लिए मैं एक खबर देना चाहता हूँ ताकि आप और खुश हो जाएं। हमारा एक कलर टेलीविजन एक चैनल हुआ करती थी, तो उन्होंने एक आइडिया कॉम्पिटिशन रखा पुणे में, जो आपकी नेबरिंग स्टेट है, तो वहां पर उसने कॉम्पिटिशन रखा था पुणे में रखा था हाँ। तो वहां पर एक कॉम्पिटिशन जब हुआ तो उसको उसने वो आइडिया कॉम्पिटिशन में नंबर 1 पोजीशन हासिल की, और इस बच्ची को जो गवर्नमेंट स्कूल में क्लास 7th में पढ़ती थी, आप देखिए, और रूरल एरिया में, रूरल एरिया बारामूला, ये हमारा मान लीजिए बॉर्डर डिस्ट्रिक्ट है, ये हमारा एस्पायरिंग डिस्ट्रिक्ट है, जिसको हमारा प्राइम मिनिस्टर बोलते हैं एस्पायरिंग डिस्ट्रिक्ट, बारामूला बहुत ही रिमोट डिस्ट्रिक्ट है हमारे लिए। तो वहां से ये बच्ची आई और उसने आइडिया जीत का, उसको 10 लाख मिली कैश, 10 लाख अवार्ड इस बच्ची को मिला जब उसने नंबर 1, एक तो ये इंस्पायर में आई थी, इंस्पायर में भी उसको टॉप 60 मिला, और उसके अलावा दूसरे कॉम्पिटिशन में हिस्सा लेके इस बच्ची को 10 लाख कैश मिले, और उसके अलावा जो भी बड़े बड़े फंक्शन हमारे साइंस रिलेटेड होते हैं उसमें शाहिदा बानू हाजिर होती है, वो भी फ्रंट लाइन पे, जहां जहां भी मैं गया हूँ साइंटिफिक इवेंट में, वहां शाहिदा बानू मुझे मिलती ही मिलती है। ये आपको फायदा मिलेगा मेरे बच्चों, तो प्लीज ख्याल रख लेना इस चीज का। और ये हमारा टॉप 60 में 9वीं NLPC में आने वाला अवार्डी है जम्मू कश्मीर से, जिसने एक चूल्हा बनाया कुपवारा से, मच्छीपुरा डिस्ट्रिक्ट। अब यहाँ पहुंचना मुश्किल है, यहाँ हम सिर्फ समर्स में पहुंच सकते हैं जहां ये बच्चा रहता है, दानी जावेद, यहाँ 7th क्लास का बच्चा, गवर्नमेंट स्कूल का, कुपवारा मच्छीपुरा का, ये इतना दूर है कि मैं जम्मू कश्मीर का होके भी जिंदगी भर उसके इलाके में गया ही नहीं हूँ, इतना दूर है। लेकिन ये बच्चा, इसने एक ऐसा चूल्हा बनाया जिससे हम एनर्जी सेव कर सकते हैं, और 9th NLPC इसमें इसको टॉप 60 में लाया गया है। तो देखो कितने छोटे छोटे आइडिया, चूल्हे कैसे बनाए, उसे जो चूल्हा होता था पहले इसके घर में इसकी मम्मा पकाती थी, लेकिन उसी मम्मा के लिए इसने ये चूल्हा बनाया, जिसमें उस मम्मा की एनर्जी सेव हो गई, इसको कम लकड़ खर्च करनी पड़ी ताकि ये उसका वो जो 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 खाना पीना बनता था वो तैयार हो गया, और इस दानी जावेद को टॉप 60 में पोजीशन हासिल हो गई। तो ये है दानी जावेद। लेकिन इसके लिए एक और चीज मैं बताऊं, ये देखिए हमारा 10th मतलब 10वां लास्ट जो हुआ, लास्ट जो हमारा सबसे लास्ट वाला NLPC हुआ है वो है 10th NLPC नेशनल लेवल एग्जीबिशन प्रोजेक्ट कॉम्पिटिशन। ये हमारा दानी जिस आदिल बरा, इसका नाम है आदिल रशीद बरा, अगेन रिमोट एरिया का आए, मुझे पता ही नहीं चल रहा हमारे रिमोट एरिया के बच्चे बहुत काम करते हैं, अर्बन एरिया के उतना अच्छा काम नहीं करते। मेरे रिसर्च जब किया हम रिसर्च में ये पाया, हमारे जो रिमोट एरियाज के बच्चे हैं ज्यादा अच्छा काम कर रहे हैं बनस्बत के अर्बन एरिया के। आई डोंट नो अभी उसके बात हो जाए, बिकॉज ये बड़ा सीरियसली लेते हैं, इसीलिए क्योंकि हमारे अर्बनाइजेशन में कुछ ऐसे रूल्स आए कि वो ज्यादा सोशल मीडिया पे ज्यादा बिजी रहते हैं, लेकिन हमारे ये जो बच्चे हैं ये सोशल जो सोशल कॉन्टेक्स्ट में होते हैं तो उनको सोशल प्रॉब्लम दिखती है, तो उस सोशल प्रॉब्लम की ये सोल्यूशन देते हैं। वही जो मैं बोल रहा था, जिसके हाथ नहीं होते हैं, हाथ
जिसके नहीं होगा वो कैसे लिखेगा, उसके लिए इसने वो टूल बनाया। छोटा सा टूल था, जेब में भी रह सकता था, जबकि बच्चों के बड़े बड़े टूल होते हुए हुए थे वहां पर नेशनल लेवल पे होते थे मतलब वो लाए थे उन्होंने नेशनल लेवल पे। लेकिन इस आदिल रशीद बरार ने ऐसा टूल लाया जो जेब में हो सकता था, लेकिन उसका कमाल ये देखिए कि जोरी मेमोर उसको बहुत पसंद आया आइडिया कि हैंडलेस पर्सन अपना रिस्ट बैंड पे ही लगा सकते हैं, साइड में पेन और वो लिखेंगे। कितना सिंपल आइडिया। उसके बाद सारे बच्चे बोलते थे अरे सर ये आसान आइडिया था, हमारे जहन में क्यों नहीं आया। प्रॉब्लम हमें हमारे पास भी थी, प्रॉब्लम हमारे आंखों के सामने भी थी, प्रॉब्लम अंडर हमारे नोज थी, लेकिन हमें दिखी नहीं, ये आदिल रशीद बर्रा को दिखी तो उसने बनाया। मैंने आदिल रशीद बर्रा को बताया, आदिल रशीद बर्रा बेटा आपको ये आइडिया कैसे आया। आदिल रशीद ने बताया कि हमारे गांव में एक लड़का था, वो मेरा फ्रेंड था, उनके घर में आग लगी और वो अपने चीजों को बचाने के चक्कर में गया और उसमें उसका हाथ जला, इतना जल गया वो हाथ काटना पड़ा, लेकिन उससे पहले वो बहुत ही बड़ा आर्टिस्ट था, फिर मुझे आंसू आए, इस आर्टिस्ट का अब क्या बनेगा, अब इसका हाथ ही नहीं रहा जिस हाथ से वो आर्ट कर रहा था। उसके बाद ही सर मुझे ये आइडिया आया, मैं इसके लिए एक ऐसा चीज बनाऊं जिसे लिख सकता है, तो मैंने वो पेन बनाया हैंडलेस पर्सन के लिए। इसीलिए इसको टॉप 60 में जगह मिल गई, क्योंकि एक डिफरेंट आइडिया था, यूनिक आइडिया था, छोटा आइडिया था लेकिन बहुत बड़ा चीज। यही मैं बोल रहा हूँ, हम आपसे आइंस्टीन वाली रॉकेट साइंस नहीं बोल रहे हैं, हम आपको छोटे छोटे आइडियाज बोल रहे हैं, छोटी छोटी प्रॉब्लम्स की सोल्यूशन, पर्टिकुलर जो आपको लोकल प्रॉब्लम होगी उनको ज्यादा सराहते हैं जज साहिबान भी, क्योंकि जो अगर लोकल प्रॉब्लम है। और ये मैं कुछ आइडियाज आपको दे रहा हूँ, यही नहीं करना है, ये आइडियाज मैं दे रहा हूँ कि जैसे कि आप इस पे काम कर सकते हो। ये नहीं बोलना बेटा, ये नहीं बोलना कि हमें यही करना है, बस मैं आपको समझा रहा हूँ जैसे आप ये इंस्पायरिंग आइडियाज आपके लिए हो सकते हैं। क्रिएट ए स्प्रिंग सिस्टम इन थर्मस कप्स टू प्रिवेंट द कूलिंग ऑफ टी व्हेन अ कप इज टेकन आउट, अलाउ टी टू स्टे वार्म फॉर ए मोर एक्सटेंडेड पीरियड। मैं आपको बता रहा हूँ, हमारे पास वो थर्मस नहीं आ रहे बाजार में जिसमें वो गर्म चाय रहते हैं पूरे दिन के लिए। आपके सर को पता होगा, आपको भी पता होगा, एक ऐसे थर्मस आता है मिल्टन का, सेलो का आता है, लेकिन बेटा उसमें एक कसर है, वो प्रॉब्लम है उसमें। उसमें प्रॉब्लम क्या है कि जब उसमें एक कप पानी या एक कप गर्म पानी निकालते हैं या एक कप चाय निकालते हैं तो उसके बाद वो रिमेनिंग पोर्शन जो बाकी पोर्शन रहता है वो जल्दी ठंडा हो जाता है, उसकी रेट ऑफ कूलिंग बढ़ जाती है। तो ये प्रॉब्लम है, यही देखना होता है, हमें कोई प्रॉब्लम छोड़नी नहीं है, हमें जो ही कोई प्रॉब्लम दिखती है हमें उसकी सोल्यूशन चाहिए। इसी को हम बोलते हैं, मेरे बेटे इसी को बोलते हैं हम क्रिटिकल थिंकिंग, ठीक है ना, क्रिटिकल थिंकिंग उसी को बोलते हैं, क्रिएटिव उसी को बोलते हैं, ठीक है, क्रिएटिव बोलते हैं उसको जो कुछ देखे, प्रॉब्लम देखे, उसके बाद उसकी सोल्यूशन लाए, और जब सोल्यूशन लाएगा ना कोई चीज बनाएगा तो उसको हम बोलते हैं फिर इनोवेटिव। जब चीज बनता है, जब आपकी चीज, जिस चीज को आपने क्रिएट किया उसको ऊपर जब आपने डिवाइस बनाई उसको हम बोलते हैं इनोवेशन। तो क्रिएटिव इनोवेशन, जैसे साइंस एंड टेक्नोलॉजी, साइंस है आपका कोई थ्योरी है, ऑब्जर्वेशन एक्सपेरिमेंट है, उसका आपने जब कोई टूल बना दिया उसको हम टेक्नोलॉजी बोलते हैं, डिवाइस बनाए। इसी तरह जब आपका कोई आइडिया है, नया आइडिया, उसको हम क्रिएटिव बोलते हैं, और जब आपने उसको कोई डिवाइस बनाई उसको हम इनोवेटिव बोलते हैं, इनोवेशन बोलते हैं, ठीक है। तो जब आपको वो आइडिया आया, जब उसके बाद आप कोई टूल बनाओगे, कोई स्प्रिंग बनाओगे, क्या बनाओगे, मैंने यहाँ पर लिखा है स्प्रिंग, जरूरी नहीं स्प्रिंग, कोई भी चीज बनाओगे ताकि वो स्पेस जो बचती है जब आप एक कप वहां से निकालोगे पानी का या चाय का, तो उसके बाद वो रिमेनिंग वहां पर खाली जगह नहीं रहनी चाहिए ताकि वो बाकी पोर्शन भी हॉट रहे। ये आपके लिए प्रॉब्लम, ये सोल्यूशन। अगर इसकी सोल्यूशन आपको आ गई तो दूसरे दिन हो सकता है मार्केट में होगी और वही आपकी पेटेंट होगा और वही जो आपकी कंपनीज हैं सेलो मिल्टन वो आपकी ये डिवाइस लेंगे और वही आपकी रॉयल्टी स्टार्ट हो जाएगी। तो जरूरी नहीं है आप क्या करोगे, आई डोंट नो, मैंने आपको आइडिया दिया, मैंने स्प्रिंग भी लिखी, स्प्रिंग पे ही काम करेगा, लेकिन जरूरी नहीं है ये, बस मैं सोच रहा था आपके लिए क्या लाऊं ताकि आप सोचेंगे किस तरह के आइडिया होने चाहिए, आसान से आइडिया। और दूसरा इनोवेटिव मोर हाइजीनिक एफिशिएंट पुशिंग बटन सोप डिस्पेंसर फॉर नारी इन तशनारी सिस्टम यूजर ड्यूरिंग कश्मीरी फंक्शन। हमारे यहाँ पर, ये आपके वहां पर नहीं है, हमारे यहाँ पर जब ये होता है ना कि दावत होती है, हमें यहाँ पर जब हाथ धोने पड़ते हैं उसको हम बोलते हैं तश और नोर। हमारे वहां पर लाते हैं कोई चीज, उसमें पानी होता है और हमारे हाथों पे डालते हैं पानी, तो वैसे एक डिवाइस है हमारे कश्मीर में, उसमें लेकिन सोप नहीं होते। मैंने उसका एक एफिशिएंट वे दिया कि कैसे आप उसको ऐड करोगे तो आपकी वो तशनारी और हाइजीनिक बनेगी। तो ये यहाँ के बच्चों के लिए एक आइडिया दिया था मैंने, बट आप भी ले सकते हो, इसमें कोई चीज नहीं है, ये लोकल था। दूसरा एक, डेवलप ए स्क्रीन सिस्टम फॉर बिग साइज व्हीकल लाइक डैम्पर, वीडियो कोच एटसेट्रा टू डिस्प्ले द फ्रंट व्यू, रिड्यूसिंग इरिटेशन टू ड्राइवर्स ऑफ व्हीकल्स फॉलोइंग बिहाइंड ड्यू टू ओपेसिटी। क्या होता है कि मैंने एक आइडिया ऐसे बताया बच्चों को कि जब हमारी बड़ी गाड़ी सामने नहीं होती है, छोटी गाड़ी हम चलाते हैं, फिर हमें दिखता नहीं है आगे रोड कैसा है, तो हम इरिटेट हो जाते हैं, क्यों ना हम कुछ ऐसी चीज करें GPS लगा के हमें उस गाड़ी का फ्रंट पोर्शन भी दिखे, इसके फ्रंट में क्या है, ताकि जब अगर कहीं ओवरटेक किया जाए तो हमारा एक्सीडेंट नहीं होगा।
अब तो सब कुछ हमारे पास है, जीपीएस है, सब कुछ है, हम इस आइडिया को कर सकते हैं, क्रिएट आइडिया बना सकते हैं ताकि हमारे एक्सीडेंट रुके, हम कभी ओवरटेक करते हैं, हमें पता नहीं होती वहां से गाड़ी आ जाती है, खासकर जहां पर सिंगल रोड होता है तो एक्सीडेंट हो जाते हैं, वो हम इसे रोक सकते हैं। बेटा यहाँ पर मैंने बहुत सारे आइडियाज दिए और जो मैंने बुक लिखी उसमें भी बहुत सारे आइडियाज हैं कि जो हम एक्सप्लॉइट कर सकते हैं, वही नहीं करना है। प्लीज मैं बार बार बोल रहा हूँ, मैं नहीं बोल रहा हूँ वही आइडियाज करने, ये सिर्फ आपको हिम्मत देने के लिए मैं बोल रहा हूँ, हिम्मत की बड़े आइडियाज कुछ नहीं है, अगर आपके छोटे छोटे आइडियाज काम करें वही अच्छा है। मैंने बोला और एक आइडिया कि अगर हम गाड़ी को सेंसर लगाएं, कहीं पर पिट होल हो जाता है ना रोड में, तो हमें जो हमारा जो ट्रांसपोर्ट का निजाम है, जब गाड़ियां वहां पर साइड में चली जाएगी तो वहां हमारे ट्रांसपोर्ट वालों को पता चले कि वहां सारी गाड़ियां लेफ्ट क्यों जा रही हैं, राइट क्यों जा रही हैं, इसका मतलब रोड में प्रॉब्लम है, वो आ जाएंगे और रोड को ठीक करेंगे वो छोटे छोटे होल्स को, तो इस तरीके से एक्सीडेंट भी बच जाएंगे, हमारे बाइक वालों का उससे एक्सीडेंट हो जाता है वो भी बच जाएंगे। सो मेनी आइडियाज आप देख सकते हैं, आप स्क्रीन शॉट ले सकते हैं, 7 आइडियाज यहाँ पर है और यहाँ पर और आइडियाज हैं, मैं इसको शेयर भी कर सकता हूँ, इस पीपीटी को आप इन आइडियाज को देख सकते हो। तो यही आइडियाज, अगेन मैं बोलता हूँ यही आइडियाज नहीं करने हैं, बट ये मैंने आपके लिए इसलिए बताए ताकि ये गाइडिंग वर्कशॉप था, आपको गाइड में करूँ कि किस तरीके के आइडियाज होने चाहिए ताकि आप बनाओगे। देखिए इसमें बहुत सारी चीजें हैं जो आपको हेल्प करेंगी, कि मतलब आपको देखेंगे कि छोटे छोटे आइडियाज ही लाने हैं आपको, कोई बड़े चीज आइडियाज नहीं लाने हैं कि फिर आपको वहां पर टॉप 60 में मिलेंगे, आपको छोटे आइडियाज में भी टॉप 60 मिल सकता है। मैंने आपको वो भी बताया जो टॉप 60 में आ गए और मैंने पॉसिबल आइडियाज आपको बताएंगे क्या हो सकते हैं जो आप काम कर सकते हो मेरे बच्चों, और वो छोटे छोटे आइडियाज आप आराम से कर सकते हो और आपके स्टडीज भी अफेक्ट नहीं होंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं है। छोटे छोटे आइडियाज है, शाम को करो, घर आते करो, आपको एक एक घंटा देना है दिन में, ज्यादा नहीं देना है, बाकी जो आपके स्टडीज है उनको इन टैंडम चला लो, उनको पैरेलली चला लो, कोई बात नहीं, ये पॉसिबल आइडियाज हो सकते हैं आपके लिए। और ये फ्रीक्वेंटली हमसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, बच्चे पूछते हैं, टीचर्स पूछते हैं, सर ये जैसे ये क्वेश्चन है आपको मैं बताता हूँ, हो सकता है आपके जहन में भी क्वेश्चन, मैं पहले आंसर दूंगा उनका। पहले सर इसका ऑब्जेक्टिव क्या है, ये इंस्पायर स्कीम है क्यों, हम उनको बोलते हैं ताकि एक बच्चे को इनोवेटिव और रिसर्च माइंड बने, इसीलिए तो हमारी गवर्नमेंट ने NEP लाया 2020, हम चाहते हैं इनोवेशन हो जाए, बिकॉज हमारे आसपास ऐसी कंट्रीज हैं जो इनोवेशंस पे काम कर रहे हैं, हम अब उनको तभी आउट कम्पीट कर सकते हैं जब हम इनोवेटिव बने, हमारी खाली डिग्रीज काम नहीं करेंगे, हमें इनोवेटिव बनना है, हमें जहां पर भी कोई प्रॉब्लम है उसको एम ही नहीं जाने देना है, हमें उसकी सॉल्यूशन लानी है और आगे सॉल्यूशन देनी है, और उस सॉल्यूशन का प्लेटफॉर्म मेरे बच्चों आपके लिए इंस्पायर मानक है, जिसमें आपको उस आइडिया को प्रोटोटाइप बनाने के लिए 10,000 भी मिलते हैं। और दूसरा ये क्वेश्चन आता है, सर कौन कौन हिस्सा ले सकता है, हम बोलते हैं छठी जमात से लेकर दसवीं जमात तक जो पढ़ते हैं, 6th grade से 10th grade तक, वो बच्चे हिस्से लेंगे, बशर्ते कि उनकी एज 10 से 15 साल की होगी, क्योंकि कभी कभी एज इधर उधर होती है, इसमें एज बार भी है। और सेकेंड थिंग एज बार क्यों है, क्योंकि जब हम सुकुरा प्रोग्राम जापान के साथ करते हैं, वो बोलते हैं कि उनकी एज 17 से नीचे होनी चाहिए, अगर आप टॉप 60 में आएंगे 17 से ज्यादा एज आएगी फिर हम आपको जापान नहीं भेज सकते हैं, यानी NIF आपको जापान नहीं भेज सकता है, इसलिए एज देखनी पड़ती है। एंड सेकंड, कौन कौन सा स्कूल एलिजिबल है, सारे स्कूल, गवर्नमेंट, प्राइवेट, स्टेट गवर्नमेंट, सेंट्रल गवर्नमेंट, KVS, CBSE स्कूल, जितने भी जो भी हैं, जो भी स्कूल हैं, ट्राइबल स्कूल, जितने भी स्कूल हैं वो सारे एलिजिबल हैं, जिनको गवर्नमेंट मानती है वो सब एलिजिबल हैं। और सेकंड नॉमिनेशंस, सर नॉमिनेशंस कितने होने चाहिए, इसमें हमने ऑलरेडी बताया 1 million नॉमिनेशन, यानी 10 lakh, NIF और DST चाहता है हमारे पास 10 lakh नॉमिनेशन आ जाए, जितने ज्यादा नॉमिनेशन आएगा उतना कॉम्पिटिशन अच्छा रहेगा। और अवार्ड कितना मिलेगा, 1 lakh बच्चे को अवार्ड मिलेगा, मैंने ऑलरेडी बताया उन 10 lakh में से वो 1 lakh छांट के निकालेंगे सिलेक्ट करके, और वो 1 lakh जो है उनको 10,000 मिलेंगे और उनके डायरेक्ट अकाउंट में आ जाएंगे, कोई उसमें थर्ड पार्टी नहीं आएगी, बच्चे के अकाउंट में आ जाएंगे। इसलिए बच्चों जो भी इंस्पायर में हिस्सा लेगा उसको अपना अपना अकाउंट होना चाहिए, अपना अपना अकाउंट अपने अपने गवर्नमेंट सॉरी बैंक में खोलो, तो वो जो है जब आप इंस्पायर की रजिस्ट्रेशन करोगे वहां पर आपको वो बैंक अकाउंट देना, और मेहरबानी करके आपके बैंक अकाउंट में और आपके आधार में सेम स्पेलिंग रहनी चाहिए, नाम नहीं, नाम सबका होता है सेम, स्पेलिंग भी सेम रहनी चाहिए, ए तक, बी तक, सी तक, जो भी स्पेलिंग है जो आधार में होगी वही बैंक अकाउंट में होनी चाहिए, अगर नहीं होगी आपके 10,000 नहीं आज बैंक में आ जाएंगे, और आपको पता है नेशनल लेवल का प्रोग्राम है, फिर उनके साथ बात करनी मुश्किल हो जाती है, वहां लाखों में होते हैं चीजें स्टूडेंट्स, उनके साथ बात करनी मुश्किल हो जाती है कि ये 10,000 कहाँ गए, खता हमारी होती है, वो फिर उसमें प्रॉब्लम सॉल्व नहीं करते हैं जल्दी जल्दी। इसलिए मेरे बच्चों
जो आपके आधार और जो आपके बैंक अकाउंट में नाम होगा वो बिल्कुल हूबहू सेम होनी चाहिए। अगर आपके स्कूल में स्पेलिंग गलत होगी, जो भी होगी आधार में, वही आपको बैंक अकाउंट में होनी चाहिए, तभी आपके ट्रांसफर हो जाएगी 10,000, वरना वो नहीं हो जाएंगे। प्लीज इसका ख्याल रखना। और सर सिलेक्शन प्रोसीजर क्या है, हम उनको बोलते हैं सिलेक्शन प्रोसीजर यही है कि पहले आपको 1,00,000 NIF सिलेक्ट करेगा, उसके बाद आपको डिस्ट्रिक्ट लेवल में आ जाना है, वहां पर 1,00,000 में से 10,000 लेंगे, वो स्टेट लेवल पे आ जाएंगे और उन 10,000 में से 1,000 सिलेक्ट होंगे, वो जाएंगे नेशनल लेवल में और उन 1,000 में से नेशनल लेवल पे 60 सिलेक्ट हो जाएंगे। ये है सिलेक्शन क्राइटेरिया। फिर बोलते हैं सर किस चीज को आप मार्क्स देते हो, वहां पर पॉइंट्स किनको मिलते हैं, मार्क्स नहीं बोलना चाहिए, हम पॉइंट्स बोलेंगे। तो पॉइंट्स किसको मिलते हैं, हम बोलते हैं बेटा पॉइंट्स मिलते हैं नॉवेल्टी के, नॉवेल्टी मतलब नया आइडिया है, बेटा पॉइंट मिलता है क्रिएटिविटी के, क्रिएटिविटी का मतलब ये होता है कि जो आपका आइडिया है वो क्रिएटिव है, यानी मतलब कि आपको उसमें कुछ नयापन है, उसमें जो ऑलरेडी एग्जिस्टिंग है उसे मॉडिफिकेशन है, ये कोई फायदेमंद चीज है। और ओरिजिनलिटी, ये ओरिजिनल है कि कहीं से कॉपी है, कॉपी नहीं, किसी भी यूट्यूब से किसी से कॉपी नहीं करना, कॉपी करोगे पकड़े जाओगे। जो मैंने आपको अभी आइडिया दिए 10-12-13 ये कहीं यूट्यूब पे नहीं मिलेंगे आपको, ये कोई कॉपी नहीं है, इसलिए मैं पॉसिबल सिलेक्शन बोल रहा हूं। अब दूसरा देखिए ओरिजिनलिटी, अगर बहुत सारे बच्चे हमने देखे कॉपी करते हैं, कॉपी नहीं करना चाहिए, एक जूरी मेंबर को नहीं दूसरे को पता होते हैं, दूसरे को नहीं तीसरे को पता होते हैं, और आजकल उनके पास वो तभी आपको यूट्यूब पे देखेंगे कहीं एग्जिस्ट नहीं हो रहा है, वहीं पर रिजेक्ट। प्लीज जो भी आइडिया दोगे ओरिजिनल देना। और ये चीजें आपको डिफ्यूजन पोटेंशियल, ये होता है कि सोसाइटी में किस काम आ जाएगा, ये डिफ्यूज हो पाएगा, और दूसरी बात ये हमारे जो सोसाइटी में जरूरत है उसे पूरी हो जाएगी, और एक बात कि कोई एनवायरमेंट को खराबी तो नहीं करेगा। इन चीजों पे पॉइंट्स होते हैं। प्लीज जब आप आइडिया दोगे इन 5-6 चीजों का ख्याल रखना, नॉवेल्टी, क्रिएटिविटी, ओरिजिनलिटी, डिफ्यूजन पोटेंशियल, एड्रेसिंग सोशल नीड्स, एनवायरमेंटल फ्रेंडलीनेस, इसका ख्याल रखना चाहिए। जरी जरी डिस्ट्रिक्ट लेवल पे होते हैं और जरी स्टेट लेवल पे होते हैं, जो नेशनल लेवल पे जो पहले होते हैं तो पहले आपको वो वहीं पर होते हैं, हमें नहीं ढूंढने, लेकिन डिस्ट्रिक्ट लेवल पे आपके सर अवैध सर उनको बोलेंगे डिस्ट्रिक्ट से, वो करते हैं, स्टेट लेवल पे खुद लाते हैं और नेशनल लेवल पे फिर NIF लाते हैं जूरीज मेंबर्स को, हमें उसके साथ कोई इस वक्त मतलब नहीं है। और सजेशंस, हमारी सजेशन ये है, अगर स्कूल के लोग टीचर सुन रहे हैं बच्चों को प्लीज एनकरेज कर लो, अपने दाएं बाएं जो प्रॉब्लम है जो दिखते नहीं है लेकिन है, कभी हम पौड़ियां चढ़ते हैं किसी पौड़ी से हमें प्रॉब्लम हो जाती है, हम बोलते हैं ये प्रॉब्लम है लेकिन फिर उसके बाद कुछ नहीं करते हैं, वही प्रॉब्लम है, उसको कैच करो, उसको डायरी में लिख लो, उसकी सॉल्यूशन निकालो, वही है प्रॉब्लम, वही है आइडिया, उसी पे आपको सिलेक्शन हो जाएगी। कहीं पर भी आपको लगता है कि ये प्रॉब्लम हुई, वही आपकी प्रॉब्लम है, उसी प्रॉब्लम की सॉल्यूशन ढूंढनी है, उसको ऐसे नहीं जाने देना है प्रॉब्लम है अपने हम गिर गए ग्राउंड पे कपड़े झाड़ दिए तो निकल गए, हमें ये देखना अगर गिर गए क्यों गिर गए, बस वही प्रॉब्लम और उसी की सॉल्यूशन, आगे कोई वहां पर गिरना नहीं चाहिए, वो आपका आइडिया है। Now, ये मैं एग्जांपल दे रहा हूँ, सम ऑफ दीज प्रोजेक्ट्स में अलाइन विद नेशनल फ्लैगशिप प्रोग्राम सच एज, हाँ कुछ ऐसे आप बनाएंगे, हमारे और भी प्रोग्राम चलते हैं स्वच्छ भारत के, हमारे और प्रोग्राम चलते हैं जैसे RBBP राष्ट्रीय बाल वैज्ञानिक प्रदर्शनी, हमारे मेक इन इंडिया, बहुत सारे और प्रोग्राम हैं। आप बेटा जब इंस्पायर में लोगे उसके बाद अगर सिलेक्शन ना भी हुई, आपके और भी प्रोग्राम है हमारे जो नेशनल लेवल पे चल रहे हैं उस पर आप हिस्सा ले सकते हो, सो आपको नाउमीद होने की जरूरत नहीं है जिगर। तो उसके बाद ये मेरी वो बुक है जो आपको अमेजोन पे अवेलेबल है, जो स्कूल अपनी लाइब्रेरी के लिए ला सकते हैं ताकि बच्चों को फ्री मिले, बिकॉज बच्चे कहाँ से लाएंगे। मैंने उनको जब इसको पब्लिश किया था मैंने उसको बोला था, उनको बोला था प्लीज इसको मिनिमम कॉस्ट पे रखो, उन्होंने माना ही नहीं, उन्होंने बोला इससे मिनिमम 249 से हमारा कोई मिनिमम कॉस्ट कोई है ही नहीं, क्योंकि मुझे पैसे चाहिए ही नहीं, मुझे जरूरत ही नहीं, लेकिन उन्होंने माना ही नहीं, इससे नीचे कोई पैकेज ही हमारी नहीं है, वरना मैं उनको बोलता इसको 150 में रख लो। उसके बावजूद अगर आपके पास पैसे नहीं है आप मेरे 9797012346 पे व्हाट्सएप कर सकते हैं, मैं इसकी सॉफ्ट कॉपी दूंगा, आपको पैसे खर्च करने की जरूरत भी नहीं है, नो प्रॉब्लम। और ये जो है आर्ट ऑफ इनोवेशन इंस्पायर मानक पानियर इन द फ्यूचर वर्ल्ड, इस पे जितने भी टॉप 60 में हमारे यहाँ से चले गए हैं, जितने भी स्टेट लेवल पे प्रोजेक्ट आ गए उनको मैंने लाइन बाय लाइन डिस्कस किया है कि इन प्रोजेक्ट्स में क्या था, इनमें आइडिया क्या था, इन्हें इंट्रोडक्शन दी, डिस्क्रिप्शन दी, कंक्लूजन दिया, एक शेप में मैंने उनको लिखा ताकि जो मुझे गैप नजर आई कि इंस्पायर मानक पे हमारे यहाँ पर कश्मीर, जम्मू एंड कश्मीर में किसी ने ऐसा काम नहीं किया था जम्मू कश्मीर में, कि वो बताएं कि जो हमारे आने वाले बच्चे हैं वो देखें कि इंस्पायर में होता क्या है, और जो बच्चे सिलेक्शन हुए उन्होंने किया क्या था, वो जो हमारे पास वो
मतलब वो हमारे पास वो जो बैंक ऑफ आइडियाज मौजूद नहीं था, तो मुझे लगा ये गैप है, इस पे बुक लिखनी चाहिए, तो मैंने लिख दी ताकि आज जो भी बच्चा नया पार्टिसिपेट करेगा इसको पढ़कर उसको पता चल जाएगा किस अंदाज से हमें और क्या किस किस्म के आइडियाज वहाँ सेलेक्ट होते हैं और उनमें क्या डिफरेंस होती है। तो ये है, और बेटा ये मेरी यूट्यूब चैनल है, मैं कभी कभी लेक्चर देता था, हमारी यहाँ पर दूरदर्शन चैनल हुआ करती थी, हमारी दूरदर्शन चैनल यहाँ फिजिक्स के लेक्चर शाया करती थी, और कोविड में भी हमारी लेक्चर हमने ऑनलाइन दिए थे ताकि कोविड में बच्चे बाहर नहीं निकलते, हमने लेक्चर कुछ दिए थे, और मैंने यूट्यूब चैनल बनाई थी और वही ऑनलाइन लेक्चर जो मैंने दूरदर्शन कशीर हमारी एक चैनल है गवर्नमेंट ऑफ जो J&K की, तो उस पर मैं लेक्चर ऑनलाइन दिया करता था, तब आप फोन भी कर सकते थे वॉइल ऑनलाइन लेक्चर, आप मुझे ऑनलाइन उस वक्त बोल सकते थे क्वेश्चंस भी, और फिर मैंने सोचा क्यों ना ये लेक्चर्स मैं ऑनलाइन करूं, तो मेरी यूट्यूब चैनल है, तो अगर कोई कोई वो देख सकता है उन लेक्चर्स में क्या मैंने बोला, तो ये है मेरी यूट्यूब चैनल, ये है उसका QR कोड, आप उसको देख सकते हो उन मेरे उन वीडियोज़ को, और हो सकता है आप बच्चों को उसमें से थोड़ा कुछ नज़र आए। थैंक यू वेरी मच, और आप सबका एक बार फिर थैंक यू, आपने मुझे मौका दिया आप महाराष्ट्र के बच्चों के साथ बात करने का, थैंक यू वेरी मच आप सर, सबका शुक्रिया जो जो इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस एजुकेशन है महाराष्ट्र में, उनके डायरेक्टर साहेबान, उनके जितने भी फैकल्टी मेंबर्स, टीचिंग नॉन टीचिंग, सबको मेरी तरफ से आभारी धन्यवाद शुक्रिया कि आपने मुझे मौका दिया अपने बच्चों के साथ ये शेयर करने का, इसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच। थैंक यू डॉक्टर सज्जा सर फॉर योर मेंटोरिंग एंड गाइडेंस। सज्जा सर, यू फ्लैश्ड ऑन द की आइडियाज ऑफ आवर यंग फ्यूचर साइंटिस्ट। डियर स्टूडेंट्स, एज यू नो दैट यू हैव द पोटेंशियल टू चेंज द वर्ल्ड विद इनोवेटिव आइडियाज एंड एक्सपेरिमेंट्स, एज सज्जा सर राइटली पॉइंटेड आउट। सज्जा सर ऑल्सो टॉक्ड अबाउट द प्रोसेसर ऑफ द सक्सेसफुल साइंटिस्ट, टू बी सक्सेसफुल साइंटिस्ट। ही ऑल्सो टॉक्ड अबाउट नर्चरिंग आइडियाज ऑफ द फ्यूचर साइंटिस्ट, Inspire Manak and Green Society, encouragement of the students, successful story of the small children. And we are on behalf of the all of you, critical thinking and creating the young scientist. My dear friends, as soon as I suggest sir concluded his speech, I remember the great lines of the great visionary persons of the world that he pointed out, the scientist and its innovations are born in childhood. As well as the great scientists were once upon the curious kids, just like your children, sir. We are very thankful. Your imagination and curiosity are the most powerful tools to change the world, as Sajja sir pointed out. My dear friends, science and its innovations and inventions are the key ideas to unlocking the mysteries and universe and discoveries of the wonderful of the world. My dear friends, sir also talked about his successful stories as well as the successful stories of his children. I remember one as he suggests sir told about that whenever the person facing the problem, this is the beginning of the invention. So his students Adil Rashid, innovative, has created the great innovation, that is a pen holding tools, and he also talked about his previous stories. So as soon as I heard that truth, I remember the great lies. So Rashid, Abdul Rashid helped those children, those lost their hands in accident, such as I remember the great lines ki haathon ki lakeeron mein naseeb dhoondne walo, haathon ki lakeeron mein naseeb dhoondne walo, naseeb to unke bhi hote hai jinke haath nahi hote. So Abdul Rashid helped those children, those had not their hands. And once again, we are very thankful, sir, for your kind information and inspiration and motivation for our students. I like your word, that is a really affectionate word for all our students, sir. That Sajja sir helped a lot. He devoted his time, his precious time to all. That's why he is there. So in the coming time, on behalf of the all students and all the teachers of the Maharashtra, let me promise you, sir, our student will be just like your student. Let us try. So now this is the time. As we draw our event to the close, it is my great honor to extend a heartfelt vote of thanks, and I would like to give this responsibility
to respected Raju Neb sir, who is a supervisor in SIC Nagpur. I would like to request Raju Neb sir, please. One minute, sir. Raju Neb sir. Hello. Yes, sir. You are audible. डॉक्टर वीर सर, आपने बहुत कीमती समय निकाल के, मतलब बिजी शेड्यूल होने के बावजूद भी, और मुझे मालूम है कि आप 11 बजे अवेलेबल नहीं हो पाते थे, आपने जो बताया था कि अर्ली इन द मॉर्निंग पैसा ले सके, लेकिन ये चैनल पूरे महाराष्ट्र में पिछले 3-4 सालों से फिक्स टाइमिंग पे चलता है, इस कारण वो थोड़ा सा प्रॉब्लम हो गया था, फिर भी आपने वो एडजस्ट कर लिया। और दूसरी बात, आपका आज का जो लेक्चर था वो तीनों फैकल्टी के लिए था। एक पहली बात तो बच्चों ने क्या करना चाहिए और कैसे सोचना चाहिए, और दूसरी महत्वपूर्ण बात यह है कि बच्चों के जहन में ये कैसे डालना है कि वो क्या सोचे, वो प्रॉब्लम कैसा फाइंड आउट करे, और प्रॉब्लम दिखने के बाद वो प्रॉब्लम पे वो क्या सोच रहे हैं और कैसा सोचना चाहिए। ये जो आपने खास करके टीचर के लिए बताया, मुझे लगता है कि आज का जो सेशन है सही में बहुत अच्छा है कि इंस्पायरिंग, और इसको इन्फॉर्मेटिव बोल सकते हैं, ऐसा एक सेशन रहा। और तीसरी बात ये कि आपका जो डिवोशन है वो आपके पीपीटी के माध्यम से, आपके बोलने के माध्यम से, आपके एक्सपीरियंस के माध्यम से सभी लोगों को मतलब ये पता चला है। मुझे थोड़ा सा आपके बारे में मालूम था, इसलिए मैंने ये लोगों से सजेस्ट मतलब नाम बहुत अच्छा लगा आपसे आज ये सेशन में देख कर। और एक रिक्वेस्ट मैं सभी टीचर को करना चाहता हूँ, अगर किसी को कुछ पूछना है तो सर का बहुत बड़ा एक्सपीरियंस है, सर ने एक बुक भी लिखी है जैसे उन्होंने यहाँ पे अभी बताया, तो अगर आपको कुछ एज अ कोऑर्डिनेटर या सब कोऑर्डिनेटर जो भी हमारे साथी है उनको अगर कुछ क्वेश्चन है, उनमें कुछ डाउट है, तो कृपया 1-2 मिनट में वो सर से बात कर सकते हैं। वंस अगेन नीर सर, डॉक्टर नीर सर, वेरी वेरी थैंक्स टू फ्रॉम द बिहाफ ऑफ गवर्नमेंट ऑफ महाराष्ट्र एजुकेशन डिपार्टमेंट and State Institute of Science Education and all my science teacher as well as non-science teacher also, very very thanks to you. Thank you. Kalyan sir ani Ahmed sir ani hat var kele sir Jamil Ahmed sir tyanche kai prashna ahet? Ha sir, thank you sir for giving me this opportunity to talk with Mr. Sajjad sir. Sajjad sir, heartily congratulations for your big achievements national wide, especially for your students who got listed in 60 students and they have selected for Japan tour also. So I'm not asking any query, but I'm requesting one thing, that please share your PPT with us. That's why we can share all the information you have given to us with our students too. Sure. Thank you very much for your achievements. Thank you, sir. Kalyan sir? Sajjad sir. Sajjad sir. Kalyan sir, please. बहुत अच्छा लगा आज का आपका ये पूरा सुनकर, और आपने जो अचीवमेंट किए सर, लेकिन जो बुक है स्पेशली वो बुक मैं खरीदना चाहता हूँ मेरे स्कूल के लिए और इंस्टीट्यूट के लिए, तो मुझे बेसिक उसके कॉपी चाहिए, तो आपका नंबर चाहिए सर, नंबर 979701, उसके आगे मैं नहीं सुन पाया, तो नंबर दीजिए, और अमेजोन से कैसे उसको डिमांड करनी वो भी मुझे बता दीजिए सर। आजच्या या सेमिनारमध्ये जम्मू आणि इथले रिगार्डिंग
nomination selection criteria, the top story, success story, point needed, availability, त्याच वेळेला आम्ही असं ठरवलं होतं की सरांचं व्याख्यान आपल्या पत्रातील सॉरी सर आवाज ऐकू येत नाही प्लीज हॅलो नेप सर थोडा आवाज ऐकायला येत नाही जमील सर हाँ सर यस सर थोड़ा आप शॉर्ट में सर का थैंक्स कर दीजिए और जो अपने बाकी डिग्निटरीज है और टीचर लोग भी उनका भी एक थैंक्स करिए प्लीज ओके ओके सर फर्स्ट ऑफ ऑल आई एम वेरी ग्रेटफुल एंड थैंकफुल टू मिस्टर मीर सज्जाद डॉक्टर मीर सज्जाद सर for giving us valuable guidance on this occasion and in this workshop for the teachers and students of all Maharashtra state. Also I am very thankful for the organizer, especially for the heads of this organization of the Maharashtra state. Thank you for all the viewers of the YouTube channel also. Thank you very much. Friends, actually, first and foremost, our deepest gratitude goes to the esteemed Sajjad sir and organizer of this program, Dr. Burade madam, director of the SIC Nagpur, and keynote Sajjad sir from the Jammu and Kashmir. I would like to thank Dr. Ausare sir, Praveen Rathod sir, Raju Nep sir, and Dr. Bhaskar sir, and the education officer of the Akola. Dr. Sanchita and Dr. Power Sahib. And last but not least, thank you, respected parents and dear students, for their educational journey and future ahead. Thank you very much. Thank you once again. Sarvanche khup khup abhar. Bhetuya pudhcha ravari puna aplyala Ausare Sahib ashich एक रिनाउंड पर्सनॅलिटी आपल्याला पुढच्या रविवारी देणार आहेत तर भेटूया आपण पुढच्या रविवारी 11 वाजता धन्यवाद धन्यवाद भास्कर सर आणि नेप सर आणि अवसरे साहेब संतोष गायकवाड सर तुमचं धन्यवाद खूप छान सूत्र संचालन केलं धन्यवाद थँक्यू ऑल डिग्निटरीज